Yes, welcome students, welcome in our session. So, dekho students, this weekend, this Sunday, there will be a Sunday test. It will contain the questions starting from lecture 13, you know, because first 2 weeks we got 6 days and 6 days. So, basically, we have two tests already. Now, so 12 lectures was completed. Now, from lecture 13, means the lecture 13 was, I think, clock and problems, right? Then 14-15 was data interpretation, data analysis. So regarding all these chapters, from the clock hand problems, then and all these things, the exam, the things, the questions will be there on that exam on that upcoming Sunday. Okay, so aane wala Sunday pe jo exam hone wala hai, waha pe aapko wo sare chapters ka questions milega. एज यू कैन सी आज का टॉपिक है एवरेज एंड स्टैटिस्टिक्स. बहुत ही बेसिक्स है, आपको तो अच्छे से स्टैटिस्टिक्स का नॉलेज भी है, लेकिन यहाँ पे उतना ज़्यादा चीज़ें लगता नहीं है स्टूडेंट्स. यहाँ पे जो क्वेश्चंस आता है, नॉलेज तो हम लोग के पास होता है, फॉर्मूला पता होता है, चीज़ें पता होता है, लेकिन एप्टीट्यूड में आने के बाद कुछ दूसरे टाइप का क्वेश्चन आते हैं कभी कभार, जहाँ पर आपको थोड़ा सा सोचने वाला क्वेश्चंस कवर होता है, थोड़ा सा सोचने वाला क्वेश्चंस आते हैं. तो जैसे मान लीजिए डेटा सेट में कुछ चेंजेस आने से मीन का क्या चेंज हो सकता है, राइट, वेरिएंस का क्या चेंज हो सकता है, मीडियन का क्या कोई चेंज हो सकता है, ये सारे चीज़ें भी सोचना होता है. एनीवे वी विल ट्राई टू कवर अप द थिंग्स, वी विल ट्राई टू सॉल्व द PYQ, सच दैट वी विल गेट टू नो कि क्या है. बहुत ही ईजी टॉपिक है, नथिंग इज देयर, नॉट सो मेनी क्वेश्चंस आर कमिंग, बट एवरी ईयर on an average one question is coming. And it's not like that ki ye chapter jo hai bahut kuch padhne ka hai nahi to wo question nahi aayega, aisa nahi hai. Agar aapke concept clear hai to ye wala question bahut hi basic aata hai, kisi ko bhi aayega ye question jo aata hai, ye aapko zarur aayega, lekin aapka concept jo hai wo clear hona zaruri hai. Yes, good afternoon Preeti, welcome, good afternoon and welcome. Great. So, welcome students. So first, tell me if you have any question. One clear हो रहा? नहीं clear हो रहा. अच्छा, DPP 19 का one number clear नहीं हो रहा. Okay. DPP 19 क्या था? Let me write. So yes, everything is all right. Great. Just 1 minute. So let me open the DPP 19 by this time. Question number 1. क्या है question? ज्योमेट्री ऑफ शेप्स में थ्री सेमी सर्कल्स. अच्छा, ये क्यों क्लियर नहीं हो रहा है? देखिए, थोड़ा सोचने वाला क्वेश्चन है प्रीति, आपको भी सोचना पड़ेगा. वर्षा, गुड आफ्टरनून. मैं डीपीपी में ऐसा क्वेश्चन देने का कोशिश करता हूं जहां पे आप खुद सोचो, रिसर्च करो, फिर आंसर बताइए. Three semicircles are drawn inside a big circle as shown in the figure. If the radius of the two identical, if the radius of the two identical, ये आपका दोस्त ही बताएगा. आप में से कोई ही किसी को, आप में किसी ना कोई स्टूडेंट तो हो जिसको ये क्वेश्चन का आंसर बताना होगा, ठीक है? So I'm quite sure आपको आएगा. Three semicircles are drawn inside a big circle as shown in the figure. If the radius of the two identical
smaller semicircles is 1/4 of that of the big circle and the radius of the bigger semicircle semicircle is twice that of the small semicircle is twice that of the semicircle. What proportion of the big circles? Good afternoon, welcome. What proportion? देखिए प्रीति ने ये क्वेश्चन किया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग सब ट्राई कीजिए. क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट है ऐसा नहीं है, लेकिन एप्टीट्यूड वाला जैसा क्वेश्चन आते हैं, सोचने वाला क्वेश्चन है लेकिन बहुत इजी है. प्रीति भी ट्राई करो, आप बताइए क्या होने वाला है इसका आंसर. प्रोपोर्शन ऑफ द बिग सर्कल्स एरिया इज शेडेड. अच्छा क्या बोला है कि व्हाट प्रोपोर्शन ऑफ द बिग सर्कल एरिया इज शेडेड. नाउ व्हाट इज द पिक्चर, लेट मी ड्रॉ द पिक्चर फॉर यू स्टूडेंट. देयर इज द पिक्चर. ओके, यू कैन रिमेंबर इन आवर चाइल्डहुड वी यूज्ड टू हैव वन बिस्किट लाइक दैट इन दैट सेम पैटर्न एंड इट्स फिल्ड विथ क्रीम. आई होप इट्स अवेलेबल नाउ ऑल्सो. जस्ट लाइक दिस बिस्किट. Okay, so the question is, I hope you got the question. So this is the question for you student. Dekhiye question main samjha deta hu. Three semicircles are drawn inside a big circle as shown in the figure. If the radius of the two identical smaller semicircle is 1/4 of that of the big circle. ठीक है, ये समझ में आ गया आपको. मतलब ये जो छोटा दो semicircles है, इसका radius big circle जो है सबसे big उसका 1/4 है. देखो clear statement है. That of the big circle and the radius of the bigger semicircle is twice that of the smaller semicircle. तो देखो ये अगर 1/4 है दोनों का radius, total radius का, और ये क्या हो जाएगा इसका डबल, तो क्या हो जाएगा ये टोटल का हाफ बन जाएगा. सिंपल सा बात है, छोटा सेमी सर्कल जो है उसका जो रेडियस है उसका डबल बन जाएगा ये वाला सर्कल का रेडियस. एनीवे आई होप यू गॉट इट. नाउ टेल मी व्हाट शुड बी द करेक्ट आंसर. ऑल यू नीड टू फाइंड आउट, क्या ढूंढना है आपको, व्हाट प्रोपोर्शन ऑफ द बिग सर्कल्स आर इज शेडेड. मतलब ये जो शेडेड रीजियन डिवाइडेड बाई, शेडेड रीजियन का एरिया डिवाइडेड बाई द टोटल एरिया, दैट यू नीड टू फाइंड स्टूडेंट. जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर. ये शेडेड रीजियन डिवाइडेड बाई द टोटल एरिया, वॉट शुड बी द करेक्ट आंसर. गुड आफ्टरनून दिव्य ज्योति. मदन गोपाल ने बताया सर डन, यस वन शुड सॉल्व इट स्टूडेंट. देखो सिंपल बात है, जस्ट वन मिनट लेट मी फिक्स इट. So, yes. So, देख सकते हो आप कि यहां पे आपको सिंपली एरिया का रेशियो ढूंढना है. अब ये कैसे कर सकते हो. गुड आफ्टरनून हर्षवर्धन, वेलकम. मदन गोपाल ने देखिए सी बताया, आप लोग भी ट्राई करो. मैं थोड़ा सा क्लू देता हूं आपको. देखो ये सारे जो क्वेश्चंस है, एरिया का रेशियो निकालना, दे आर नॉट सो हार्ड, वेरी इजी. वंस यू अंडरस्टैंड कि कैसे करना है तो बाकी तो बहुत ईजी होगा. देखिए कैसे करना है. मान लीजिए टोटल जो बिगर सर्कल था उसका आर था रेडियस, तो उसका एरिया क्या हो जाएगा. एरिया ऑफ द बिग सर्कल आप देखो पाई आर स्क्वायर है,
ये तो आपको पता ही है। अब देखो, मान लीजिए ये जो छोटा वाला सर्कल है, इसका रेडियस क्या है? 1/4 ऑफ कैपिटल आर। तो 1/4 ऑफ कैपिटल आर मतलब एरिया इज एरिया ऑफ द स्मॉलेस्ट स्मॉलेस्ट जो सर्कल है उसका क्या बन जाएगा स्टूडेंट्स? पाई आर बाई फोर होल स्क्वायर। तो देखो ऐसा दो सर्कल्स हैं, नॉट ओनली एरिया ऑफ दिस एरिया ऑफ द बीक, ये जो छोटा सर्कल्स है ये एरिया वाला दो सर्कल्स है, छोटा दो सर्कल्स है, एंड द बिगर वन बिगर देन दिस। ओके, तो एरिया ऑफ द बिगर ये क्या बताया गया है? देखिए ये बताया गया है कि जो सबसे स्मॉलेस्ट है उनका जो रेडियस है यानी कि आर बाई फोर उसका डबल, यानी कि देखो कुछ भी नहीं आर बाई टू हो जाता है। तो एरिया ऑफ द बिगर सर्कल बन गया आई पाई ऑफ आर बाई टू होल स्क्वायर। तो इन दोनों का एरिया है पाई आर बाई फोर होल स्क्वायर, इसका एरिया है पाई आर बाई टू होल स्क्वायर। तो बाकी पोर्शन का एरिया क्या होगा? बस बाकी तो सिंपल कैलकुलेशन है स्टूडेंट, बाकी सिंपल कैलकुलेशन है। समझ में आ रहा है आपको? देखिए सबसे बड़ा सर्कल जो है उसका एरिया है पाई आर स्क्वायर, और छोटा दो सर्कल्स है उसका भी एरिया मैंने निकाल दिया। अब बड़ा सबसे बड़ा जो सर्कल है उसका एरिया, नॉट सबसे बड़ा, मिडिल वाला जो सेमी सर्कल है उसका भी एरिया देखिए, यहाँ पे सेमी सर्कल है तो हाफ बन जाएगा, उसका भी एरिया देखो आप निकल के आ गया। तो आपको क्या करना होगा सिर्फ स्टूडेंट्स, आपको यहाँ पे सिर्फ शेडेड रीजियन का एरिया निकालना होगा। इतना बताइए क्या करना होगा इसमें, प्रीति बताइए क्या करना होगा? हेलो कैन यू हियर मी? आप लोग सुन पा रहे हो? यस और नो? हेलो, यस, थैंक यू सो मच वैष्णवी। तो कोई मुझे बताइए समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है ये चीज? यस, वेरी गुड। प्रीति अनम्यूट योर सेल्फ, प्रीति अनम्यूट योर सेल्फ, आपका क्वेश्चन है आप अनम्यूट कीजिए खुद को। हेलो सर। हाँ समझ में आ रहा है आपको? हेलो, यस सर, यस सर आ रहा है बट थोड़ा डाउट हो रहा है सर, उतना अच्छे से क्लियर नहीं हो रहा है। हाँ तो कैलकुलेशन में मुश्किल हो रहा है क्या? नो सर, कैलकुलेशन में नहीं, मुझे क्वेश्चन अच्छे से नहीं समझ आ रहा है, मतलब अभी अभी तक समझ में नहीं आया या समझ में आया अभी थोड़ा बहुत? थोड़ा बहुत आया है सर। हाँ बहुत, मतलब देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है प्रीति, देखिए मैं फिर से बता रहा हूँ, यहाँ पे लास्ट वाला पोर्शन पे बताया गया है व्हाट प्रोपोर्शन ऑफ द बिग सर्कल्स आर इज शेडेड। इसका इस लैंग्वेज का मीनिंग है ये शेडेड रीजियन का एरिया डिवाइडेड बाई टोटल एरिया, ये अगर करोगे तो प्रोपोर्शन निकाल के आएगा, यानी कि जिस चीज़ को हम रेशियो बताते हैं उस चीज को ढूंढने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? सिंपल सा बात है, टोटल एरिया है पाई आर स्क्वायर, इसका रेडियस है आर बाई फोर। तो अगर ये एक सर्कल बन जाते तो इसका रेडियस एरिया बन जाता पाई आर बाई फोर होल स्क्वायर, लेकिन ये एक सेमी सर्कल है मतलब उसका भी हाफ हो जाएगा एरिया, सबसे स्मॉलेस्ट जो सेमी सर्कल्स है उन लोगों का एरिया बन जाएगा हाफ पाई आर बाई फोर होल स्क्वायर। सिमिलरली ये वाला जो सर्कल है इसका रेडियस क्या हो जाएगा? आर बाई फोर का डबल यानी कि आर बाई टू, तो इसका एरिया क्या बन जाएगा? पाई आर बाई टू होल स्क्वायर उसका हाफ, क्योंकि सेमी सर्कल है। अब बाकी चीज मदन गोपाल बताएगा, मदन गोपाल बताइए अनम्यूट करके जल्दी से बताइए, मदन गोपाल बताइए, आर यू देयर? क्या करना पड़ेगा? सिंपल सा बात है, सब्ट्रैक्ट करो, शेडेड रीजियन को ढूंढने के लिए ये चीजों को सब्ट्रैक्ट करो। अब देखिए ये है 2, 1 है 2 है, दोनों है मतलब इसका टोटल बन जाएगा पाई आर बाई फोर होल स्क्वायर, एंड उसके बाद है आपका हाफ पाई आर बाई टू होल स्क्वायर माइनस हाफ पाई आर बाई टू होल स्क्वायर। सबसे बड़े बात क्या है? डिवाइडेड बाई पाई आर स्क्वायर। अब देखो स्टूडेंट ऊपर पे आप क्या कर सकते हो, ऊपर पे आप कॉमन ले सकते हो, पाई कॉमन हो जाता है आर स्क्वायर कॉमन हो जाता है, तो देखो 1 आ गया माइनस, ये समझने वाला बात है अच्छे से देखना, 1/16, समझ में आया? 1/16 होगा ना, देखो 1/4 स्क्वायर 16 और आर स्क्वायर जो था आपने ऑलरेडी कॉमन ले लिया उसको, माइनस
यहाँ पे देखो क्या होने वाला है, 1/4 इंटू 2, 1/8 आर स्क्वायर एंड पाई, ये दोनों को आपने कॉमन ले लिया, सो दैट डिवाइडेड बाई पाई आर स्क्वायर, इन दोनों को कैंसिल आउट कर दीजिए। आप देखिए इसका क्या कैलकुलेशन होता है, 16 एलसीएम बन गया स्टूडेंट। नाउ यहाँ पे 16 माइनस 1 माइनस 16 माइनस 1 माइनस 2, सो दैट वुड बी आपका देखिए 13/16। ऐसा कोई ऑप्शन है 13/16? अब देखो ऑप्शन नंबर 3, दैट इज 13/16। तो क्वेश्चन जो था बहुत ही इजी था, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया अभी, राइट? तो ये भी एक सीएसआई नेट का क्वेश्चन था स्टूडेंट। मैंने बताया आपको बेसिक एरिया आपको पता है, एरिया ऑफ ए सर्कल आपको पता है, मैंने भी बताया, पता भी था आपको, एरिया ऑफ ए ट्राइंगल आपको पता है, रेक्टेंगल आपको पता है, मोस्टली रेक्टेंगल्स एंड सर्कल्स, इसके ऊपर बेस करके आप देखना, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आते हैं कभी कभी सी एस आई नेट में। ये सारी चीज़ों को समझने के लिए आपको जो करना होगा, मोबाइल थोड़ा लेट काम कर रहा है एनीवे, तो इन सारी चीज़ों को समझने के लिए जो करना होगा बस सॉल्व करो, खुद से सॉल्व करने का ट्राई करो, ठीक है, छोड़िए मत, थोड़ा ट्राई करके बस। इसके बाद भी देखना रेक्टेंगुलर फ्रेम का क्वेश्चन है, यहाँ पे जो क्वेश्चंस मैंने आपको दिया, ऑल द क्वेश्चंस आर फ्रॉम प्रीवियस ईयर्स, ऑल वेयर द स्टैंडर्ड क्वेश्चंस, सो प्लीज ट्राई टू सॉल्व बाय योरसेल्फ, इट विल बी एन एड ऑन टू योर प्रिपरेशन एनीवे। सो लेट अस स्टार्ट आवर टुडेज टॉपिक स्टूडेंट। स्टार्ट वाला क्वेश्चन मदन गोपाल, एक सेकेंड, स्टार वाला क्वेश्चन कहाँ पे है, स्टार वाला क्वेश्चन क्या, स्टार वाला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 2 ऑफ टुडे, क्या बताया गया है, ए बी सी डी ई आर द वर्टिसेस ऑफ ए रेगुलर पेंटागॉन। ओके, ए बी सी डी एंड ई आर वर्टिसेस ऑफ अ रेगुलर पेंटागॉन, एज शोन इन द फिगर। पहले एक चीज बताइए बिफोर डूइंग दैट, यहां पे लाइफ साइंस का स्टूडेंट हो, येस और नो है, रूनी एंड ऑल आई कैन सी, आप लोग लाइफ साइंस से हो, राइट? सो फिजिक्स, फिजिक्स का स्टूडेंट हो यहाँ पे कोई, फिजिक्स का स्टूडेंट हो, फिजिक्स वाला कोई स्टूडेंट हो, नरेश फिजिक्स का है, ओके, केमिस्ट्री, एनीबडी फ्रॉम केमिस्ट्री, एनीबडी फ्रॉम केमिस्ट्री, ओके, सौरभ इज फ्रॉम फिजिक्स, प्रीति फिजिक्स का है पता है, ओके, केमिस्ट्री से कोई हो, मैथ्स, एनीबडी फ्रॉम मैथ्स एंड केमिस्ट्री, मैथ्स एंड केमिस्ट्री कहाँ पे हो, एंड आई नीड टू चेक कि प्रॉपरली स्केड्यूल हुआ है मैथ्स, बहुत अच्छा, दीपांशी इज फ्रॉम मैथ्स, केमिस्ट्री, एनीबडी हियर फ्रॉम केमिस्ट्री, एनीबडी फ्रॉम केमिस्ट्री, देखिए केमिस्ट्री में स्केड्यूल नहीं हुआ, आई होप सो। So anyway, let us solve the questions and let me put this thing. चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन क्या है, फिगर क्या है, देखिए फिगर है ऐसा,
ए बी सी डी ई, द एंगल ए बी सी, द सिंबॉल हियर इन द क्वेश्चन इज रॉन्ग. यहाँ पे ट्राइंगल बताया गया है, एक्चुअली जो होगा द एंगल 48 डिग्री, ऑप्शन टू 72 डिग्री, ऑप्शन थ्री 54 डिग्री, ऑप्शन फोर 36 डिग्री. ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखो ये चारों ऑप्शन है. देखो ये क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट नहीं था, बिलीव मी. ट्राइंगल का जो चीज़ें मैंने आपको बताया, एंगल का जो प्रॉपर्टी बताया, उससे ही होना चाहिए. सोचना चाहते हो कोई? 2 मिनट्स दे रहा हूँ मैं, ओनली 2 मिनट्स. थिंक अबाउट इट एंड टेल मी, अदरवाइज आई विल टेल यू. इट्स नॉट डिफिकल्ट. देखिए प्रीति ने आंसर भी बता दिया, वेरी गुड. एनीबडी वॉन्ट्स टू ट्राई? कैसे हो सकता है? इसके बारे में मैंने बताया था, जो भी जितना भी थियोरी मैंने बताया उसका ही एप्लीकेशन से आप कर सकते हो. एनीबडी फ्रॉम हियर यू वॉन्ट टू टेल? बताइए. ऋषिराज, व्हाट अबाउट यू? रूपल, सारा, सामटेन, शारदा, सौरभ, शुभो, एनीबडी वॉन्ट्स टू ट्राई? आप लोग कर रहे हो ना सही ढंग से डीपीपी? देखिए प्रीति, मदन गोपाल कितने अच्छे से कर रहा है वो लोग. होना ना होना अलग बात है, लेकिन आप लोग अगर ट्राई नहीं कर रहे हो स्टूडेंट्स, मान लीजिए दिस इज द 20th लेक्चर, मतलब 100 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं. अगर कोई डीपीपी सॉल्व करता है, अभी तक 100 क्वेश्चन आपने सॉल्व कर चुके हो, और सारे क्वेश्चन का लेवल एग्जाम जैसा है, और जो नहीं किए हो आपको 100 क्वेश्चन बाद में करना होगा. ठीक है, कौन बताएगा इसका आंसर? ओनली प्रीति इज सेइंग. व्हाट अबाउट अदर्स? बताइए स्टूडेंट्स. थोड़ा सा ट्राई कीजिए, मैंने क्लू दे दिया. देखिए बहुत सारा ज्योमेट्री यूज करके ये क्वेश्चन को डिफरेंट वेज पे आप कर सकते हो, लेकिन माय सजेशन इज यूज द सिंपलेस्ट वे. सर बुक ऑर्डर की है. अच्छा शारदा राजगुरु, आप बुक ऑर्डर कर चुके हो? नहीं जा रहा है अभी. सर यूज पेंटागॉन? नो, यू कैन टेल मी योर आइडिया कोमल, जस्ट 1 मिनट. शारदा राजगुरु, राइट? यस सर. जस्ट 1 मिनट. सो आपका बैच जो है, आपका बैच जो है, 16 अगस्त सर. हाँ, 16 अगस्त. आपका बैच और स्टूडेंट आईडी, ये क्या बता सकते हो आप? स्टूडेंट्स किसी का भी प्रॉब्लम हो, आप जस्ट बैच और नाम और आपका स्टूडेंट आईडी, ये चीज़ आप मुझे भेज दो. डाउट सेक्शन में भेज सकते हो, अगर यहाँ पे भेजने में मुश्किल है तो. अदरवाइज यू कैन सेंड. यस शारदा बताइए. सर मैंने 2-3 बार उनको बोला, पर वो बोल रहे हैं कि डिस्पैच नहीं हुआ अभी तक. आपने ऑर्डर किया है पर वो आ जाएगा 2-3 दिन में, ऐसे ठीक है बोल ठीक है, रहे हैं. मैंने पिक्चर ले लिया आपका जो क्वेरी है. एनीवे, सो द थिंग इज दैट, इसका आंसर क्या होगा बताइए? इसका आंसर क्या होगा? ओनली प्रीति ने बताया, कोमल ने बताया, सर यूज पेंटागॉन. एनीबडी? अच्छा देखिए पहले प्रीति से सुनते हैं. ठीक है प्रीति बताइए, अनम्यूट करके आपका आइडिया क्या है, फिर सुनेंगे कोमल का, फिर मैं बताऊंगा. बताइए कोमल, हेलो सर. प्रीति, प्रीति बताइए. सर हमने
जैसे ट्रायंगल का 180 डिग्री होता है ना, तो इसमें 5 ट्रायंगल है, तो मैंने 5 ट्रायंगल को ऐड कर दिया, तो 5 से मैं 180 में डिवाइड कर दी, तो 36 आया सर, मतलब क्योंकि वो समझ में सारे नहीं आया। इक्वल है जो ट्रायंगल है सर, इसमें नहीं, अदर आपने जो कुछ लॉजिक लगाया कैसे बताया, मतलब आपके आपके नजरिया से सर, ये सर मैं एंगल्स ये का बोल सम रही, 180 होना चाहिए। यस सर, क्यों? सारे एंगल इक्वल हैं सर, सारे एंगल इक्वल है, ठीक है, लेकिन इसका सम ये सर 180 मैंने है। साइड का पेंटा और ट्रायंगल बन रहा है ना, तो मैंने सारे को ऐड कर दिया, तो 5 ट्रायंगल है एक सर, मिनट और एक वन मिनट एटी में सर 180 डिग्री के इक्वल होता है एक 1 ट्रायंगल, तो एक मिनट एक मैंने मिनट, फाइव प्रीति ट्रायंगल को मतलब नहीं, जो है कहाँ पे उसको ऐड ट्रायंगल हो कर रहा है दी प्रीति? सर, ये ई बी सी डी सर, ये ट्रायंगल है, मैंने अपने तरीके ए से बी इसको सी सोचा डी सर, ट्रायंगल थर्टी है। सिक्स यस सर, वो सारे को मैंने बीच का नहीं दी, बीच को मैं एक सेकंड एक सेंटर, सेकंड प्रीति, एक सेकंड, देखिए लॉजिकली सोचना पड़ेगा। आप अगर ए बी सी बताते हो ट्रायंगल है वो सही है, लेकिन ए बी सी डी कैसे ट्रायंगल बन सकता है? सर देखिए तो इक्वल है एक दूसरे के, अगर देखा जाए तो ऐसे, तो मैं इसी तरह सर की, और 180 में 5 से डिवाइड कर दी, तो 36 आ रहा था सर, नहीं देखिए प्रीति, आपका आंसर सही है, लेकिन लॉजिक देखो प्रीति, एक बार आप रिव्यू करिए लॉजिक जो है आप बता रहे हो उसका। मैथमेटिकल एक क्या बोलूँ, सपोर्ट सिस्टम होना चाहिए। आई एम नॉट टेलिंग यू आपका लॉजिक गलत है सही है, वो सारे चीज़ बता नहीं रहा हूँ, लेकिन लॉजिक का सपोर्ट सिस्टम क्या है आपका? आप अगर बता रहे हो कि 180 डिग्री तीनों एंगल्स का सम है, लेकिन यहाँ पे कोई ट्रायंगल फॉर्म नहीं होता है प्रीति। आप देखो ये एंगल, अगर आप सोचोगे ये भी टोटल एंगल नहीं है, ये हाफ ऑफ द एंगल ऑफ दिस ट्राइंगल। सर मैंने एंगल लेकर ऐसे समझा और सब इस तरह की सर पता आप नहीं, जो समझे हो उसी चीज को समझाने की कोशिश करो लॉजिक से, बस वही मेरा क्वेश्चन है। आप मुझे बताया हो कि सर 180 से 5 को डिवाइड कर दिया, बहुत खूब, लेकिन क्यों? सर मैंने 5 सारे को, ये 5 मतलब ट्रायंगल बन रहे थे, तो मैं 5 को ऐड कर सर, मतलब 1 ट्रायंगल बराबर, मतलब सारे इक्वल हैं एक दूसरे के सर, मैं इस तरह समझ रखी थी अच्छा देखिए एक चीज़ है, सर, इसको देखो नरेश ज्यादा ने और अच्छे से मतलब एक लॉजिक लगाया प्रीति। देखो प्रीति, ऐसे ट्रायंगल होने के लिए पहले 3 साइड्स होना चाहिए किसी भी एक ज्योमेट्रिकल फिगर का, ठीक है प्रीति? मान लीजिए आप कंप्लीट यस कर सर रहे हो, इसको कंप्लीट करो, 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 तो फिर देखिए 5 ट्राइंगल्स आते हैं, ठीक है ना? एक आपका हो गया है ए ई डी, ये वाला ट्राइंगल, दूसरा हो गया है ए बी सी, ये वाला ट्राइंगल, अब तीसरा हो गया है आपका कौन सा बी सी डी, ये वाला ट्रायंगल, ऐसे करके देखो 5 ट्रायंगल्स आ गया। तो नरेश ने बताया कि सर 5 कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल है, ठीक है, ये एक चीज बताया है, मतलब ये सारे जो एंगल्स है दे आर इक्वल, दैट कंग्रुएंसी से आप ये बता सकते हो नरेश, लेकिन वो 180 डिग्री है वो बताना तो मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाएगा नरेश, राइट नरेश? नरेश आर यू देयर? यस, दीपांशी गण ने कुछ बताया, दीपांशी ने बताया सर सम ऑफ द एंगल ऑफ ए पेंटागन इज 504। ये दीपांशी थोड़ा सा अनम्यूट करिए खुद को और बताइए। हेलो दीपांशी, हेलो सर, गुड बताइए। आफ्टरनून गुड आफ्टरनून दीपांशी, बताइए। सर, मीन्स मुझे डाउट हो रहा है कि पेंटागन के एंगल्स का सम 504 ही होता है ना? तो देखिए ये सारे चीज़ें जो याद रखना पड़ता है, इसमें मुश्किल यही है कि डाउट क्रिएट होता है, राइट दीपांशी? यस सर, तो देखिए मैं जो करूँगा उसमें भी मैथमेटिकल सेंस है, आप देख सकते हो बहुत सारा सॉल्यूशंस भी अवेलेबल है, आईएफएस का बुक में भी दूसरा सॉल्यूशन ही है पेंटागन से, लेकिन मैं जो सॉल्व किया मैं नॉर्मली बहुत इजीली सॉल्व किया। हाउ? देखिए उसमें भी मैथमेटिकल कुछ सेंस का यूज़ मैं करूँगा। अब देखो क्या ढूंढना है आप, आपको ढूंढना है ये वाला एंगल, मतलब ये वाला एंगल, ये ठीक है ना? तो स्टूडेंट्स देखो फर्स्ट ऑफ ऑल एक चीज समझ लीजिए कि ये वाला एंगल को अगर आप एक्स पकड़ते हो, ये वाला एंगल को आप एक्स पकड़ते हो, तो देखो ये चीज आप सबको समझ में आ गया कि सारा सारे का सारा एंगल जो है दे आर इक्वल, ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स होगा, ठीक है?
ये तो सबको समझ में आ गया। नरेश ने एक बहुत अच्छा लॉजिक भी बता दिया आप लोगों को क्लियरली देखने के लिए। अगर कंप्लीट पेंटागन वाला पिक्चर सब ड्रॉ करते इट्स इजी, वेरी इजी टू प्रूव दे आर जस्ट कंग्रुएंट टू ईच अदर यूजिंग द साइड्स यू कैन यूज। ठीक है, सो नाउ इफ आई हैव दिस, इफ आई हैव दिस, नाउ व्हाट टू डू, यू नीड टू फाइंड टारगेट। याद रखिएगा आपको ये एंगल चाहिए, मतलब ए बी सी एंगल, ए बी सी आपको ढूंढना है, मतलब एक्स का वैल्यू आपको ढूंढना पड़ेगा। अब देखो मैंने क्या किया, यहाँ पे ड्रॉ किया एक लाइन। अब देखो ये चीज तो आपको देखकर ही समझ में आ रहा है, इसमें भी थोड़ा सा मैथमेटिकल गैप है जो स्टूडेंट समझ सकते हो। देखो कि ये इसके साथ पैरेलल होगा। अब क्यों पैरेलल होगा, प्रूफ करने के लिए तो बहुत चीजें लग जाएगा। तो एप्टीट्यूड में कुछ चीजें आप देख कर भी बता सकते हो, जैसे प्रीति ने देख कर आंसर बताया, इट्स वेल एक्सेप्टेड, लेकिन लॉजिक होना चाहिए। प्रीति का लॉजिक जो है वो उतना तगड़ा नहीं लगा मुझे, बट आई एम नॉट टेलिंग यू शी इज रॉन्ग, आई एम नॉट टेलिंग यू कि उसका आंसर जो जिस तरीके से आया कोई कर नहीं सकते हो, लेकिन एक लॉजिकल वे अगर आप सोचोगे, देखो यहाँ पे आप एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर सकते हो। मैंने क्या बताया था आपको, कुछ फॉर्मूला सिंपल एंगल्स का होता है। क्या फॉर्मूला है, अगर ये लाइन इस लाइन के साथ पैरेलल है तो ये एंगल भी इस एंगल के साथ इक्वल होगा। सिमिलरली अगर ये लाइन इस लाइन के साथ पैरेलल है, ये एंगल भी ये एंगल के साथ इक्वल होगा। अब देखिए प्रीति लॉजिक, एक्स प्लस एक्स प्लस एक्स प्लस एक्स, मतलब इन ट्राइंगल ए बी सी, इन ट्राइंगल ए बी सी एंगल ए प्लस एंगल बी प्लस एंगल सी इसका हो जाता है 180 डिग्री। यानी कि अब देखो एक्स प्लस एक्स, सॉरी ए बी सी मतलब ये वाला एंगल बी होता है एक्स, एंगल ए देखिए 2x, एंगल सी देखिए 2x, मतलब यहाँ पे अगर आप लिखना चाहते हो 2x plus x plus 2x, that is equal 180 degree. That means 5x equal to 180 degree, that is equal x equal to 180 degree by 5, that is 36 degree. समझ में आ गया आप लोगों को, बताइए। प्रीति आई होप यू गॉट इट, कि कौन सा लॉजिक के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, यू आर ए स्टूडेंट ऑफ फिजिक्स, आपको अच्छे से समझ में आ रहा है राइट, कि लॉजिक जो है ऐसे आपको डिडक्ट करना होता है मैथमेटिकली। तो देखो यहाँ पे आपका आंसर जो है 36 डिग्री होगा, लेकिन ऐसे ड्रॉ करके कोई भी क्वेश्चन को आप सिंपल तरीका से कर सकते हो। दीपांशी इट्स नॉट नीडेड इन मैथ्स टू, पेंटागन वाला प्रॉपर्टीज ये सारी चीज आप मान के चलो, लेकर चलो। ट्राइंगल इज अ वेरी यूजफुल थिंग, यूजिंग द आइडिया ऑफ ट्राइंगल्स। मदन गोपाल पैरेलल वाला यही है, अगर आप देखो कहाँ पे गया, ये जो लाइन है AC, the adjoining line of AC will be parallel to DE. The adjoining line of AC will be parallel to DE. इसीलिए ये पॉसिबल है। अगर आप एक स्टैंडर्ड स्टार को कंसीडर करते हो, जो एक बहुत ही सिमेट्रिकल स्टार है, नॉट स्टार लाइक मी, एक नॉर्मल जो स्टार होता है जो सिमेट्रिकल होता है, अब देखना ये वाला लाइन जो है इसके साथ पैरेलल बनता है। ठीक है, अब इसका मैथमेटिकल प्रूफ जो है वो बहुत ही डिफरेंट हो जाएगा, उसके बारे में बात हम नहीं करना चाहते हैं, लेकिन ये बात समझ कर चलो। ये देखो एसी जो है, अगर आप पेंटागन ड्रॉ करते हो तो देख सकते हो आप स्टूडेंट्स, सारे पेंटागन का ये जो साइड्स होता है, जस्ट वन मिनट, अब देख सकते हो यहाँ पे इसका जो साइड्स हो रहा है, दे आर ऑफकोर्स द पैरेलल टू द, क्या मदन गोपाल, मदन गोपाल डू यू हैव एनी डाउट्स, तो पूछिए, जरूर पूछिए, लेकिन अगर समझ में आया तो बताइए, समझ में आया कि नहीं आया। दे विल बी टू पैरेलल साइड्स, अब इसका प्रूफ है, अगर आप जानना चाहते हो वो भी मैं बता सकता हूँ, लेकिन टाइम लगेगा। ठीक है, सो आई होप यू गॉट इट। वैष्णवी फॉर्मूला इज नॉट ए सुइटेबल थिंग सर, सेम किसी का भी ट्राइंगल, यस यस दीपांशी, आई बिलीव इन द मेथड, मैं आपको एक मेथड देने का कोशिश कर रहा हूँ स्टूडेंट, किसी भी फिगर पे आप ये वाला आइडिया को यूज कर सकते हो। देखो मैंने कैसे ऑल्टरनेटिंग आइडियाज, ऑल्टरनेटिंग एंगल्स वाला आइडिया को यूज करके झट से आंसर निकाल दिया आपका। ठीक है ना, अगर आप पेंटागन के लिए कुछ फॉर्मूलास लेकर करना चाहते हो, ये करोगे तो
आई बिलीव इन द आइडिया, तो ये जो मेथड है मेथड को आप सीख लीजिए, दैट विल हेल्प यू। ओके, फार्मूला अगर आप कोई है, फार्मूला ज़रूर होगा, फार्मूला कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। यहाँ पे इन इन जहाँ पे साइड्स होता है, नंबर ऑफ साइड्स होता है, इनको लेकर आप फार्मूला डिफाइन कर ही सकते हो। अगर आप गूगल पे भी सर्च करोगे तो आपको फार्मूला मिल जाएगा, वो बड़ा बात नहीं है। लेकिन स्ट्रक्चर कुछ भी हो सकता है, हर वक्त ऐसा रेगुलर पेंटागन हो या फिर स्टार हो, इसका कोई गारंटी नहीं है। बट यूजिंग द आइडिया ऑफ ट्राइंगल्स यू कैन सॉल्व अ लॉट मोर प्रॉब्लम। एनी वे आई होप, सर एक बार एंगल बता दीजिए, कोमल अनम्यूट करके पूछिए, लास्ट सेशन वाला जो डाउट है, ये थोड़ा डाउट जो आपका है अनम्यूट करके पूछिए तो बेहतर होगा, टाइम वेस्ट कम होगा। कुछ हार्ड नहीं है प्रीति, बहुत ही सिंपल है। कोमल जहांगीर सर एक एंगल बता दीजिए, एंगल वाला, एंगल वाला यही है, अगर दोनों लाइन पैरेलल होता है, मैंने बताया था ये दो एंगल सेम होता है। सिमिलरली अगर ये दोनों लाइन, ये दोनों लाइन पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये एंगल जो है, ये एंगल के साथ इक्वल बन जाते हैं। यही सबसे इजीएस्ट डिडक्शन है, सबसे इजीएस्ट डिडक्शन है। तो बेसिकली ये जो एंगल्स बन गया है, देखो टोटल करके 5x हो जाता है सम ऑफ द एंगल्स ट्राइंगल्स का, विच विल बी इक्वल टू 180 डिग्री, सो एक्स विल बी इक्वल टू 36 डिग्री। एनी वे सो थिंक अबाउट इट, डू अ रिसर्च ऑन दैट, लेट्स मूव ऑन टू द टॉपिक। मदन गोपाल, यू वॉन्ट टू से एनी थिंग? नो सर, गॉट इट। गॉट इट? जो पैरेलल वाला आइडिया है उसका मैंने प्रूफ नहीं दिया, ऑफकोर्स इफ यू आर अ परफेक्ट स्टूडेंट्स ऑफ मैथ्स और फिजिक्स, यू शुड नॉट एग्री विथ मी कि सर क्यों मानू कि वो पैरेलल होगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ पैरेलल होगा एज अ थियरम, तो आप अब प्रूफ करो खुद, नहीं तो मुझे करना होगा तो टाइम लग जाएगा। तो लेट अस स्टार्ट द टॉपिक फर्स्ट। सर पहले मैं अभी पैरेलल वाला ढूंढ रही थी, कौन सा पैरेलल है वही ढूंढ नहीं पा रहा था। पैरेलल वो आपको सोच में सेंस से ग्रो कर जाता है ना, मुझे कैसे, मैं कहीं पे भी नहीं देखा ना, मुझे एक सेंस ग्रो कर गया, मैं इसको अप्लाई किया। तो आपको भी वही करना चाहिए एप्टीट्यूड में, कि आपके अंदर एक सेंस होना चाहिए। हाँ बस चलिए, सो लेट अस स्टार्ट द टॉपिक, दैट इज एवरेज एंड स्टैटिस्टिक्स। स्टूडेंट यू डू हैव अ गुड आइडिया अबाउट ऑल दिस थिंग्स, आई नो नीड टू टेल यू सो मेनी न्यू थिंग्स, अ सिंपल थिंग, जो रूटीन थिंग्स है वही है। क्वेश्चंस डिफरेंट तरीका का हो सकता है, क्वेश्चंस आपके लिए नया हो सकता है, लेकिन द आइडियाज आर वेरी कॉमन। फर्स्ट ऑफ ऑल एवरेज और मीन, सो फर्स्ट ऑफ ऑल एवरेज और मीन, स्टूडेंट्स आपको पता है एवरेज मीन ये सारे चीज़ जो है स्टैटिस्टिकल कुछ वेज है टू फाइंड आउट फ्यू थिंग्स अबाउट ए डेटा सेट। अब डेटा सेट क्या होता है, कुछ ऑब्जर्वेशंस आपने किया, मान लीजिए अब जब छोटे थे स्कूल में भी ऐसा कुछ करवाया जाता था कि नंबर ऑफ कार्स कितना गुजरे है, ऐसा जो डेटा सेट होता है, यानी कि जो ऑब्जर्वेशन करके आपने कुछ डेटा कलेक्ट किया और उसको चार्ट डाउन किया। तो इस डेटा सेट में मान लीजिए नंबर से ही कर रहे हो आप, कुछ नंबर्स है लाइक 2, 4, 3, 5, 7, 8, ये क्या है, कुछ भी नहीं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ऑब्जर्वेशन है। कौन सा वाला ऑब्जर्वेशन है, आप ऐसे मान सकते हो कि 10 out of 10 एग्जामिनेशन हुआ है, कंजिक्यूटिव 6 एग्जामिनेशन हुआ है, उसमें से मार्क्स जो है एक बार 2, एक बार 4, एक बार 3, एक बार 5, एक बार 7, एक बार 8, तो दोज आर द मार्क्स का जो आप देख सकते हो डेटा सेट है। अब इसका हम मीन निकालते हैं, मीडियन निकालते हैं, मोड निकालते हैं, बहुत सारा चीज़ होता है, ठीक है, एक एक करके हम उसके बारे में सुनेंगे जानेंगे, लेकिन ज़्यादा फोकस यहाँ पे नहीं होगा स्टूडेंट, ऑफकोर्स ज़्यादा फोकस होगा क्वेश्चन सॉल्व करने में। तो मीन क्या हो जाता है, सबको पता है, जल्दी से बताइए, मीन इज जस्ट यू नीड टू सम अप ऑल दिस थिंग्स डिवाइडेड बाई 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6। तो देखो इसका वैल्यू जो भी आता है, 4 plus 2, 6, 6 plus 3, 9, 14, 21, 29, 29 by 6, इसका वैल्यू जो भी आता है कितना आता है, 4.8 के करीब अप्रॉक्स। तो ये जो 4.8 के करीब आ गया, देखो इसका मीनिंग क्या है, पूरा एग्जाम में जो देखो 2, 4, 3, 5, 7, 8 मार्क्स था आपका, इसका मीन बन गया 4.8, मतलब थ्रू आउट आपका परफॉर्मेंस का
एक मेजरमेंट दे सकता है मीन, मीन से पता चलता है आप किस लेवल का स्टूडेंट हो। तो ये है मीन का सबसे बड़ा जरूरत कि क्यों हम मीन निकालते हैं, क्योंकि इतने बार आपको देखकर मेजर करने से अच्छा है ओवरऑल एक परसेंटेज निकाल कर, एक ओवरऑल परफॉर्मेंस निकाल के आपको बता देना कि आपका परफॉर्मेंस कैसा था। इसके लिए देखो कि मीन एक बहुत ही बढ़िया टूल्स है। मीन के बारे में सारे स्टूडेंट्स को पता है। अब देखिए मीन के ऊपर बेस करके एक क्वेश्चन है, एप्टीट्यूड वाला ही क्वेश्चन है। ज़्यादातर ऐसा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन नहीं आते हैं CSIR नेट में। हम CSIR नेट का क्वेश्चन भी करेंगे थोड़ी ही देर में, लेकिन हर आइडिया के ऊपर एक एक करके हम क्वेश्चन करते जाएंगे, सच दैट यू विल गेट टू नो क्वेश्चन कैसे हो सकता है। सो द क्वेश्चन बेस्ड ऑन मीन, देखिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन इज सेइंग द एवरेज एज ऑफ 24 स्टूडेंट्स एंड द क्लास टीचर is 16 years. If the class teacher's age is excluded, ठीक है, excluded, the average age reduces by one year, okay. Now, what is the age of the class teacher? देखो, एवरेज का ही आइडिया है, ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है फिर भी, लेकिन बहुत ही डिफरेंट काइंड ऑफ क्वेश्चन आप क्रिएट कर सकते हो सिंपली इस आइडिया से, जो एप्टीट्यूड वाला एक ऐसा क्वेश्चन में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा जो करने में दिक्कत होता है स्टूडेंट को। 45 ईयर 450 ईयर, जल्दी से बताइए क्या होगा, देखते आप में से आपका एप्टीट्यूड वाला टूल्स कितना है, कैसा है, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। द एवरेज ऑफ एवरेज एज ऑफ 24 स्टूडेंट्स एंड द क्लास टीचर इज 16 ईयर्स, इफ द क्लास टीचर्स एज इज एक्सक्लूडेड, उसका एज को छोड़कर, शुभविंदर दयाल ने बताया देखिए 40, ठीक है, देखिए कितना जल्दी से बता दिया आपका ही दोस्त ने, हर एक को ट्राई करना चाहिए, ट्राई करके बताइए। द एवरेज एज ऑफ 24 स्टूडेंट्स एंड द क्लास टीचर इज 16 ईयर्स, इफ द क्लास टीचर्स एज इज एक्सक्लूडेड, द एवरेज एज रिड्यूसेस बाय 1 ईयर, व्हाट इज द एज ऑफ द क्लास टीचर, बताइए। दीपांशी ने भी बता दिया 40, वेरी गुड, बताइए क्या होगा इसका आंसर, कैसे करना है स्टूडेंट, एनी क्लू, बताइए। नरेश, दीपांशी, शुभविंदर, तो देखिए तीनों ने आंसर किया, लेकिन टाइम गैप देखो, मतलब तीनों ने तीन वे से किया। अब शुभजिंदर, इफ आई एम प्रोनाउंसिंग इट करेक्टली, शुभजिंदर कैन यू टेल मी, टेल अस कैसे किया आपने इतना जल्दी से, व्हाट यू हैव यूज्ड शुभजिंदर? सर मैंने देखा कि जो 24 स्टूडेंट्स हैं उनकी एज अगर मैं 15 कंसीडर कर लेता हूं, अच्छा, तो ऊपर 1-1 एज का डिफरेंस आ जाएगा, तो 24 एज वो ज्यादा हो जाएगी और वहां पर मेरे पास 25% होंगे। आपने क्या किया, सिंस द सेकेंड लाइन इज सेइंग इफ द क्लास टीचर्स एज इज एक्सक्लूडेड द एवरेज एज रिड्यूसेस बाय 1 ईयर, तो मतलब एवरेज एज 15 बन जाएगा, राइट शुभजिंदर? हाँ जी, हाँ जी, हाँ। तो आपने एक एजम्पशन कर लिया, एक परफेक्ट एजम्पशन कि हाँ कि 24 का हर एक स्टूडेंट का एज 15 है, राइट, ऐसा किया? यस सर। देन सर आई, तो सर उसके बाद में मैंने मान लिया कि टीचर की एज 16 है और हर एक बच्चे का 1-1 ईयर कम हुआ है, तो 24 वो ज्यादा हो गए और 16 वो हो गए, तो 40 आंसर आ गया। कितना बढ़िया सोचा, देखिए, लेकिन दिस इज नॉट अ वे फॉर एवरीबॉडी, लेकिन शुभजिंदर ने जो सोचा दैट नीड अप्रिसिएशन, बहुत अच्छा सोच है,
समझ में आया स्टूडेंट आपको? देखिए कैसे कर सकते हो आप, यही है एप्टीट्यूड का कमाल। इधर पे आके आपका जो नॉर्मल वेज है उसको आप ब्लेंड कर सकते हो। सुखजिंदर ने क्या किया मैं आपको बताता हूँ थोड़ा एक बार, क्योंकि ये आपके लिए भी इफेक्टिव हो सकता है। उसने क्या किया, उन्होंने सोचा कि सीन्स अगर टीचर्स का एज को आप एक्सक्लूड करते हो तो एवरेज एज बन जाता है 15 करके, तो क्यों ना हम पकड़ लेते हैं कि स्टूडेंट्स का हर स्टूडेंट्स का 24 स्टूडेंट्स का हर एक का एज है 15 15 15। ऐसा अगर कर लेते हो स्टूडेंट्स तो देखो टीचर को एज, टीचर्स का एज अगर 16 मान लेते हैं शुभविंदर, तो ये 15 15 15 24 टाइम्स आता है, 15 15 15 24 टाइम्स आता है। यहाँ पे टीचर का कुछ एक एज है मान लीजिए 16 तो हुआ, लेकिन और भी क्या हो सकता है, देखो कुछ एक गैप है 16 है और कुछ प्रेजेंस मतलब ऐसा कुछ गैप है सोच लीजिए। अब देखो इसका टीचर्स को मिलाकर जो स्टूडेंट का एवरेज है वो है टोटल 16। तो ये सारे चीजों को 16 होने के लिए यहाँ पे देखो वन ऐड होना पड़ेगा, यहाँ पे वन ऐड होना पड़ेगा, वन ऐड होना पड़ेगा, मतलब आपको 24 टाइम्स वन ऐड करना पड़ेगा इस चीज को 15 में कन्वर्ट करने के लिए। मतलब क्या है, इसमें 24 ऐड करना पड़ेगा। तो टीचर का एज अगर 40 हो जाता है सो वो सेटिस्फाई होगा, बट दिस इज नॉट इजी वे, इजी गोइंग वे टू फॉलो एवरीवेयर। इट्स ऑफकोर्स अ ग्रेट वे बट इट्स नॉट ए फिजिबल वे और इट्स नॉट अ मेथड। आई हैव टोल्ड यू मेथड इज समथिंग विच यू कैन यूज फॉर एवरीथिंग, बट दिस इज अ पर्टिकुलर केस व्हाट शुभजिंदर डिड, बट इट्स अ फैंटास्टिक थिंग। नाउ आई एम टेलिंग यू अ सिंपल थिंग सच दैट आपको समझ में आए स्टूडेंट। देखो 24 स्टूडेंट्स प्लस वन क्लास टीचर, मतलब 25 है आपका टोटल ऑब्जर्वेशन। इन लोगों का एज है 16 एवरेज, तो 25 लोग का एज अगर 16 है तो इन लोगों का साम क्या बन गया, 15 into 26 क्या होता है, 15 into 16 into 5 80 इज देयर, 32 देखो 400 हो जाता है स्टूडेंट। तो 25 into 16 दिस इज द साम ऑफ ऑल एजेस। समझ में आया आपको, एवरेज अगर होता है 16 25 पीपल का तो टोटल एज बन गया है 400। इसमें स्टूडेंट का भी एज है, इसमें टीचर का भी एज है। अब देखो स्टूडेंट यहां पे अगर टीचर्स को हटाते हो तो एवरेज एज रिड्यूसेस टू 15, मतलब 24 स्टूडेंट्स का अगर आप एवरेज निकालते हो तो वो बन जाता है 15 करके, मतलब 24 into 15 ये कितना बन जाता है स्टूडेंट, कैलकुलेट करिए 4 into 15 66 इज देयर 360, मतलब ये क्या है, सम ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स एज। सिंपली अगर आप इसको सब्ट्रैक्ट करोगे 40। इस वे का ख्याल अब भी आया मुझे, मैंने भी पहले नहीं सोचा था ऐसे हम कर सकते हैं। तो देखो ऐसे करके डिफरेंट, मैं जब घर पे किया था मैंने एक दूसरे वे पे किया था। तो एप्टीट्यूड में यही होता है, आइडिया बदल देता है आपका टाइम और स्पेस को। तो कौन बताएगा ऐसे, कौन किया, कोई किया ऐसे, दिस वे को फॉलो किया आप लोगों ने, एनीबडी? दीपांशी, नरेश, मदन गोपाल, पारुल, हर्षवर्धन, प्रीति, प्रीति नौटियाल, आकर्षित, यस। तो देखो ऐसे आप कर सकते हो, तो एवरेज ही है लेकिन उसका एप्लीकेशन देखो कितना बढ़िया तरीका से हो सकता है। ओके, आकर्षित ने इक्वेशन के फॉर्म पे किया, रूनी पांडा ने किया, बहुत अच्छा, बहुत कुछ ठीक है। तो देखो मजा आ गया ये क्वेश्चन को करके। चलिए तो ये है नॉर्मल एवरेज, देयर इज अनदर काइंड ऑफ मीन दैट इज कॉल्ड ज्योमेट्रिक मीन। अब ज्योमेट्रिक मीन क्या है स्टूडेंट, ज्योमेट्रिक मीन देखिए, ज्योमेट्रिक मीन एक ऐसा ख्याल है जो आता है अगर आपका जो डेटा सेट है, आपका जो डेटा सेट है वो ऐसे करके जा रहा है, मतलब आप देख सकते हो उसमें कॉमन रेशियो वाला चीज है, ठीक है ना। तो उसका आप जब मीन निकालते हो स्टूडेंट तो ज्योमेट्रिक मीन से आप डिफाइन कर सकते हो, एक आइडिया है। उस आइडिया क्या बताता है कि ज्योमेट्रिक मीन, मान लीजिए ऑब्जर्वेशन जो है x1 x2 ऐसे करते करते xn ऑब्जर्वेशन है,
इन इन ऑब्जर्वेशंस का आप अगर ज्योमेट्रिक मीन निकालना चाहते हो जीएम, दैट शुड बी एक्स वन इंटू एक्स टू मल्टीप्लीकेशन कर दो और उसके बाद उसका एनथ रूट निकाल लो। एनथ रूट का मतलब क्या है स्टूडेंट, मान लीजिए आप ये चीज करते हो, थ्री इंटू थ्री इंटू थ्री, उसका वन थर्ड ले लेते हो। देखो एनथ रूट मतलब क्या हो गया, थ्री क्यूब बन गया, यहाँ पे वन थर्ड हो गया, यानी कि थ्री हो गया। अगर आप अच्छे से ऑब्जर्व करते हो, देखो अंदर वाला चीज होता है 27, 27 का वन थर्ड, सॉरी वन ऑफ 27 का जो पावर है उसमें वन थर्ड है। इसका मतलब है आप थर्ड मतलब थ्री एथ रूट या फिर थर्ड रूट निकाल रहे हो, राइट। स्क्वायर रूट जैसे होता है, स्क्वायर रूट मतलब आप हाफ निकालते हो पावर पे, मतलब फोर्थ टू दी पावर हाफ, ये चीज करते हो जिसका वैल्यू टू बन जाता है। तो ये क्यूब रूट ऑफ जब निकालते हो तब वन थर्ड होता है, फोर्थ रूट ऑफ निकालते हो वन फोर्थ होता है, ये है आइडिया। तो ये चीज़ है, इससे आप ज्योमेट्रिक मीन निकाल सकते हो। ये चीज़ समझ में नहीं आता कि क्यों है, कैसे है, इससे हम क्या कर सकते हैं। तो वन एग्जाम्पल आई एम जस्ट गोना गिव यू, जिससे आपको थोड़ा सा समझ आ जाएगा इसको आप कैसे अप्लाई कर सकते हो। ऑल्दो दिस इज नॉट इम्पॉर्टेंट, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट मैं इस पूरा लेक्चर को इधर ही ख़त्म करके डायरेक्टली क्वेश्चन पे जा सकता हूँ। मैं बता रहा हूँ क्योंकि ये जो आइडिया है यही सब है, फिर भी मैं बता रहा हूँ ऑल द नीड जो थिंग्स नीडेड है थोड़ा सा आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए तो ये ज्योमेट्रिक मीन देखो, इसका आइडिया क्या है, इसका एप्लीकेशन क्या है, एक क्वेश्चन है आपके लिए स्टूडेंट। क्वेश्चन को करने से ही आपको पता लग जाएगा। द प्रोडक्शन of a company for three successive years has increased has increased by 10%, 20% and 40% respectively. What is the average annual increase of production? Option number 1 18%, option number 2 20%, option number 3 22%, option number 4 24%. ठीक है, बताइए। The production of a company for three successive years has increased by 10%, 20% and 40% respectively. What is the average annual increase of production? ठीक है, ये है आपका क्वेश्चन, बताइए क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स? रून ने बताया approximately 20%, let us see. नरेश ने बताया 20. वाई नरेश, वाई सो, वाई 20? अच्छा रूनी का आंसर आया है 23. ओके लेट अस सी, दोज आर नॉट PYQ, सो वी शुड नॉट वेस्ट टाइम हियर. तो नरेश कैन यू टेल अस हाउ यू हैव सॉल्व, नरेश कैन यू टेल अस हाउ यू हैव सॉल्व? Sir, I am not sure, but I have done production increase by 10%, 20% and 40%. I have taken, basic initial as one unit. Hmm. So it will be 1.1, 1.2 and 1.4. Hmm. Then I added all those and divided by 3. I got 1.2. Therefore, I said 20%. I'm not sure. Just 1 minute. There is one problem.
Naresh, your way is good. You can proceed with this way. But that second 20%, why you are taking on first one? I assumed the increment is with respect to the first value. I didn't compound it. The production of a company for three successive years has increased by 10%, 20%, and 40% respectively. Okay, that means the question is assuming that 20% is with respect to 10% the production of the company for three successive years has increased by 10%, 20%, and 40% respectively. What is the average annual increase of production? Yes, what do you mean by that? I assume the increment is with respect to the first one. If the question says that the 20% how you are getting 20%? I assume the 20% increment is with respect to the first initial base that value. I'm not taking. I'm not telling about that. I'm telling about the answer. How you are getting 20%? Yes, sir. I assume that the increment is with respect to the first value only. Okay. Therefore, the basic first unit be one unit, then production increment will be 1.1, 1.2, and 1.4. Added all those and divided by 3. What you are getting? 3.6 divided by 3 would be 3.7 divided by 3 would be something like 1.21 or something. Then increase would be 20%. Okay, that's your way. What about Komal Jangir? Thank you so much, Naresh. Komal, what about your way? Hello, sir. बताइए सर. वो मैंने इनका 1/3 रूट निकाला था मल्टीप्लाई करके. मतलब ज्योमेट्रिक मीन 1/3 अभी आपने बताया था. 1/3 नहीं, ज्योमेट्रिक मीन मतलब टू द पावर 1/3, राइट? 1/3 एंड रूट 10 इनटू 20 इनटू 40 होल टू द पावर 1/3 1/3. हां, क्यूब रूट ऑफ बताइए. ठीक है, क्यूब रूट ऑफ इसको बताते हैं क्यूब रूट ऑफ. ये जो भी अंदर का चीज है उसका क्यूब रूट ऑफ. तो 800 आया फिर. 800 1/3, वेरी गुड. 20 आ गया आपका, राइट? 20. हाँ. तो देखो स्टूडेंट, ये जो बात है, देखो कोमल ने जो यूज किया, बहुत अच्छा. थैंक यू सो मच. कोमल ने ज्योमेट्रिक मीन को यूज किया. अब यहाँ पे ज्योमेट्रिक मीन क्यों आप यूज करते हैं? Why you are using geometric mean? That we need to understand properly. Thank you so much, Komal. Can you mute yourself? Sharada Rajgurav, what you have done? Aapne kaise solve kiya? Why you are getting 23? Bataiye. Sharada, aapne kya kiya? Rooney, tino ko add karke divide kar diya teen se. Haan sir, maine bhi waise hi kiya. लेकिन वो क्यों नहीं होगा, क्या कोई बता पाओगे? Why you need to think about geometric mean, not the arithmetic mean? Why you are using in that way this question? ये solution के time पे आपका जो कर रहे हो आप, ये करके answer आएगा. लेकिन अगर आप geometric mean के जगह पर arithmetic mean करते हो, यानी कि 10 plus 20 plus 40 divided by 3, then there will be a problem. Why so? रूनी ने बताया कंपाउंड इंटरेस्ट. सर यस शारदा सर, मुझे लगा वो 10% 20% एंड 40 है ना. हाँ. तो फिर 10 एंड 20 में 10 का डिफरेंस आएगा एंड 20 एंड 40 में 20 का डिफरेंस, इसलिए मुझे लगा ज्योमेट्रिक मीन नहीं होगा उसमें. बहुत खूब. नॉट ओनली दैट, 20/1 ज्योमेट्रिक मीन का आइडिया है. देखो 20/10 2 होता है, 40/20 2 होता है. मतलब इन लोगों का जो जंप है उसका रेशियो सेम होता है. Due to common ratio, Dipanshi Gar is saying difference is not same. So Dipanshi, why we have used the normal arithmetic mean here where we are having arbitrary data? When we are having arbitrary data, why we have used the arithmetic mean and why we have used the geometric mean here? This is a question for you. ठीक है, question करना आपका काम है, लेकिन फिर भी मैं question बता दिया आपको, अब सोचना आपका काम बन गया.
घर पे सोचिएगा। चलिए, सो दिस इज कॉल्ड ज्योमेट्रिक मीन स्टूडेंट्स। ओके, एरिथमेटिक मीन एक चीज है, ज्योमेट्रिक मीन एक चीज है। स्कूल पे भी आपको ज्योमेट्रिक मीन के बारे में जस्ट फॉर्मूला दिया जाते थे दो चीजों को लेकर, 11 12 में भी, लेकिन उसका कोई एग्जांपल्स अच्छे से समझा नहीं जाते हैं। एनीवे, सो दिस इज द आइडिया ऑफ ज्योमेट्रिक मीन एंड दैट वाज द आइडिया ऑफ एरिथमेटिक मीन। नाउ एक्सेप्ट मीन, देयर आर सो मेनी स्टैटिस्टिकल्स यू कैन सी, मतलब डिटरमिनेंट, मतलब जिससे हम डिटरमाइन करते हैं बहुत सारा चीजें सेट ऑफ डेटा के बारे में। जैसे होता है एक चीज का नाम है मोड, ठीक है। मोड क्या होता है स्टूडेंट, बहुत ही सिंपल सा चीज है। मान लीजिए विराट कोहली का रन का एक चार्ट है आपके पास। अब विराट कोहली किसी मैच में 10 मैच का चार्ट है, 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 10 मैच का रन है, 25 56 28 71 72 72 8 99 0 100 ऐसा कुछ चार्ट्स है आपके पास। आई होप आप देख सकते हो ये जो चार्ट है इसमें देखिए मोड वाला कंसेप्ट क्या है। मीन तो आपको समझ में आ गया, पूरा चीज को साम करके डिवाइड कर देना, जो आप देख सकते हो जो प्लेयर्स एवरेज, विराट कोहली का अगर एवरेज देखोगे T20 में, आई जस्ट सॉ वन जस्ट पिक्चर दैट 55 point or 54 point something, दैट मीन्स जितना रन वो किए हैं डिवाइडेड बाई टोटल नंबर ऑफ मैचेस प्लेड बाई हिम, सो दैट इज कॉल्ड एवरेज। वो तो आपको पता चल गया मीन। अब मोड क्या होता है, मोड एक अनोखा कंसेप्ट है। क्यों मोड बताते हैं, जो वो बार बार किए हैं, मोड बताते हैं जो सबसे ज्यादा बार जिस रन को वो किए हैं। अब देखो यहाँ पे मोड बन जाता है क्या, जल्दी से बताइए यहाँ पे मोड क्या है, 72। वेरी गुड वैष्णवी, क्योंकि 72 दो बार हुआ है, राइट। तो मोड वो चीज बन जाता है स्टूडेंट जो चीज ज्यादा बार हो रहा है। इट्स ए स्टैटिस्टिकल डिटरमिनेशन, मतलब इससे आप डिटरमाइन करते हो कि डेटा का एक नेचर है जो 72 को वो टेंड करता है, ठीक है। ज्यादा पढ़ने का जरूरत नहीं है इस लेवल पे आपका एप्टीट्यूड के लिए। तो ये बन गया है मोड। इसके अलावा एक चीज है, उसको हम बताते हैं मीडियन। मीडियन क्या है, मीडियन का आइडिया और भी सिंपल है स्टूडेंट, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। मीडियन का आइडिया है, पहले तो आपको ये जो डेटा सेट का चीज़ें है उसको प्रॉपरली आपको ऑर्डर पे अरेंज करना पड़ेगा। देखिए वैष्णवी ने बताया कि आपको प्रॉपरली असेंडिंग ऑर्डर पे अरेंज करना पड़ेगा। मतलब मान लीजिए सबसे छोटा कौन है, यहाँ पे जीरो जीरो, देन ऊपर पे 8, फिर आ गया आपका 25 28, देन आ गया आपका 56 71 72 72 99 100। आई होप यू कैन सी इट, नो यू कैन नॉट सी इट, जस्ट वन मिनट। 56, देन आपका आ गया 71 72 72 99 100। देखो 10 जो उसका रन था उनको हमने क्या किया, लिख दिया प्रॉपरली, इसको हमने एक चार्ट डाउन किया। नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट इज मीडियन। मीडियन इज समथिंग व्हिच डिवाइड्स द होल डेटा सेट्स इनटू टू सेक्शन। फिर से बता रहा हूँ स्टूडेंट, इसी चीज को अच्छा होता अगर मैं एक जगह पर लिख देता, एक सेकेंड लेट मी ट्राई। ओके, 0 8 25 28 25 28 then 56 71 72 72 99 100। तो देखो ये एक जगह पर मैंने 10 वैल्यूज को लिखा। नाउ मीडियन इज एन आइडिया व्हिच डिवाइड्स द होल डेटा सेट इनटू टू पोर्शन। तो क्या बन जाएगा, आप देखो कितने डेटा, कितने ऑब्जर्वेशंस है आपके पास, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अगर इसको दो पोर्शन में आप डिवाइड करना चाहते हो, आपके पास एक ही रास्ता है, और वो रास्ता क्या है, अब देखो इसके बीच में अगर आप एक लाइन खींच सकते हो, इस साइड भी 5 ऑब्जर्वेशंस होगा, इस साइड भी 5 ऑब्जर्वेशन होगा, उसके अलावा आपके पास कोई रास्ता नहीं है। तो ये बीच वाला पोजिशन पे कौन आएगा, सिंपल सा आइडिया है, 56 और 71 का मीन निकालिए, 56 प्लस 71 डिवाइडेड बाई 2,
जो भी वैल्यू आता है वो बन जाएगा इस पूरा डेटा सेट का मीडियन। तो मीडियन से आपको क्या पता चलता है, मीडियन से पता चलता है कि कौन सी रन के नीचे विराट कोहली का 50% रन है और कौन सी रन के ऊपर विराट कोहली का 50% रन है। मान लीजिए इसका वैल्यू निकाल लेते हैं 127 by 2 यानी के 63.5 स्टूडेंट, मतलब 63.5 ये जो रन है ये ऐसा रन है जो बताते हैं इसके नीचे विराट कोहली ने 50% टाइम रन किया, उसके ऊपर विराट कोहली ने 50% टाइम रन किया, स्कोर किया, राइट। तो इसके ऊपर 50% टाइम, इसके नीचे 50% टाइम, तो ऑल द टाइम मीडियन जो है सेट को दो पोर्शन में डिवाइड करता है। अब देखिए यहाँ पे इवन नंबर, अब आई एम नॉट टेलिंग यू द फॉर्मूलाज वगैरह, ये चीज़ें मैं नहीं बता रहा हूँ आपको, नहीं ज़रूरत है, आइडिया इंपॉर्टेंट है, आइडिया ज़रूरत है। नेट में जितना भी क्वेश्चंस आते हैं इस आइडिया के ऊपर आते हैं, कोई नहीं बताएगा ये एक डेटा सेट है इसका मीडियन क्या है, बताओ, नोबडी विल आस्क यू दिस क्वेश्चन, ओके। सो मीडियन इज द आइडिया व्हिच डिवाइड द होल डेटा सेट इनटू टू पोर्शन। नाउ इफ यू हैव 11 डेटास, यहाँ पे देखो 10 डेटास था, अब मान लीजिए आपके पास 11 डेटास है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, अब इसमें कौन सा मिडिल वैल्यू है, मिडिल मतलब कौन सा वैल्यू है जिससे आप पूरा डेटा सेट को टू पोर्शन में डिवाइड कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल देखो अरेंजमेंट तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब छोटे से बड़े तक आपको पहले अरेंज करना पड़ेगा, इसके अलावा अगर करोगे तो वो गलत है, पूरा एक प्रॉपर ऑर्डर पे रखना पड़ेगा, फिर आप ये एनालिसिस कर सकते हो। ये एनालिसिस क्या बन जाएगा स्टूडेंट, कौन बताएगा मुझे इसका मीडियन क्या है, मीडियन क्या है जल्दी से बताइए। देखो यहाँ पे ऑड नंबर ऑफ केस, ऑड नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस है, मतलब इस साइड पे इवन, इस साइड पे इवन, फाइव ऑब्जर्वेशन को आप रख सकते हो सेम नंबर ऑफ, बीच में देखो ये बन गया है आपका मीडियन। यानी के अगर ऑड नंबर ऑफ डेटाज है तो मीडियन जो है सेट का वैल्यूज ही होता है। अगर वेरी गुड, अगर यहाँ पे जो नंबर ऑफ डेटाज है वो इवन नंबर बन जाता है तो मीडियन जो, सॉरी, तो मीडियन जो होता है स्टूडेंट देखो कि ये बीच वाला दो वैल्यूज का मीन होता है, बीच वाला दो वैल्यूज का मीन होता है। अब इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, देखो यहाँ पे एन अगर इवन बन जाएगा तो सिंपल सा बात है, ये था आपका 10th पोजीशन, आई होप यू कैन सी दिस वॉज योर 10th पोजीशन, तो दिस इज योर 5th एंड दिस इज योर 6th, मतलब इन दोनों का मीन, मतलब n बाई टू एंड n बाई टू प्लस वन का मीन। फिर से बता रहा हूं स्टूडेंट मैं, अगर n का वैल्यू इवन है तो मीडियन होता है n बाई टू एंड n बाई टू प्लस वन का मीन, ये होता है मीडियन। और अगर n बन जाता है ऑड, सिंपल सा बात है, n प्लस 1/12th ऑब्जर्वेशन इज द मीडियन। यहाँ पे भी n बाई टू एंड n बाई टू का मीन, मतलब n बाई टू एंड n बाई 2th ऑब्जर्वेशन का मीन, ठीक है ना, ये तो आपको समझ में आता है, n बाई टू एंड n बाई टू प्लस 1 ऑब्जर्वेशन का मीन, तब आ जाता है मीडियन, ठीक है ना, मीन मीडियन मोड तीनों पता चल गया आपको। अब आता है वेरिएंस, वेरिएंस क्या होता है, ये स्टैटिस्टिकल्स जो स्टैटिस्टिक्स वाला पार्ट आप देख सकते हो, एवरेज स्टैटिस्टिक्स, ये पूरा का पूरा चैप्टर ही स्टैटिस्टिक्स है और कुछ नहीं, एवरेज ऐसे अलग सा बोलने का कोई ज़रूरत नहीं था, लेकिन एवरेज ही आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है नेट में, इसीलिए इसका नाम अलग से दे दिया हम लोगों ने, बट स्टैटिस्टिक्स का ही पार्ट है मीन मीडियन मोड। डेटा सेट होता है उसका मीन मीडियन मोड निकालते हैं आप लोग मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी के लिए, मतलब डेटा सेट जो है विराट कोहली का टेंडेंसी क्या है, 54.5 विराट कोहली का रन करने का टेंडेंसी है कि उसका मेजरमेंट है मीन से आप बता सकते हो, जो रन वो बार बार करते हैं उसका बता सकते हो, वो भी एक सेंट्रल टेंडेंसी है उसके तरफ वो रन करना चाहते हैं। अगर आप बताते हो मीडियन के बारे में तो भी एक बहुत अच्छा चीज़ बताते हैं मीडियन, विराट कोहली का 50% रन किसके नीचे है, 50% रन किसके ऊपर है, तो आप उसको एक
वैल्यू से डिफाइन कर सकते हो मीडियन से। नेक्स्ट आइडिया है वेरिएंस। नाउ वेरिएंस बताते हैं आपका जो डेटा सेट है वो कितना फैला हुआ है, उसका स्प्रेड कितना है, वो चीज़ बताता है कितना वेरी करता है। विराट कोहली का परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे उसका देखना थोड़ा बहुत मेंटेन्ड है। मान लीजिए रोहित शर्मा का अगर परफॉर्मेंस देखोगे मानोगे 200 के ऊपर रन है और बहुत सारा जीरो भी है, तो मतलब क्या बता सकते हो कि विराट कोहली का जो है वेरिएंस कम है, रोहित शर्मा का वेरिएंस ज़्यादा है। अगर रोहित शर्मा का रन का वेरिएंस ज़्यादा है मतलब उसका एक्यूरेसी कम है। विराट कोहली का रन में भी 200 नहीं गया लेकिन उसका अगर रन का रेंज मतलब रन बहुत थोड़ा बहुत मतलब करीब का होता है उसका मतलब उसका एक्यूरेसी ज़्यादा है। तो वेरिएंस वो चीज़ बताते हैं किसी डेटा सेट में किसी का परफॉर्मेंस में एक्यूरेसी कब ज़्यादा होता है एक्यूरेसी कब कम होता है, ठीक है ना। तो वेरिएंस का फॉर्मूला क्या है स्टूडेंट, सिंपल बात है, आपके पास x1 x2 ऐसे करके कुछ ऑब्जर्वेशन है, दोज आर कॉल्ड ऑब्जर्वेशंस। नाउ इसी चीज़ का अगर आप वेरिएंस निकालना चाहते हो, वेरिएंस विल बी देखिए xi माइनस म्यू, म्यू इज नथिंग बट मीन, मीन ऑफ द डेटा सेट, मीन तो मीन के बारे में पता है आपको, xi माइनस म्यू होल स्क्वायर, हम स्क्वायर लेते हैं। वेरिएंस मतलब देखिए वेरी कितना कर रहा है वो आपको ढूंढना है। पहले हम लोग मीन निकाल लेते हैं मतलब एक बीच वाला वैल्यू, उस वैल्यू से हर एक डेटा कितना वेरी किया है वो हम निकालते हैं, सिंपल बात है। अगर रोहित शर्मा का मीन आता है 50 मतलब उसका ज़्यादा रन सब रन मिलाकर 50 उसका मीन आया है एवरेज। अब देखते हैं हम 50 से कभी उसका रन 200 पे गया है कभी जीरो पे गया है, मतलब कितना वेरी करता है ये बैट्समैन, राइट। तो एक्यूरेसी कम हो जाएगा, सिंपल बात है। तो हम क्या करते हैं हर एक वैल्यू के साथ मीन का डिस्टेंस निकालते हैं उसका स्क्वायर करते हैं। ये वैल्यू आपके पास आ गया, ये कलेक्शन ऑफ डिफरेंट वैल्यू, इसको हम साम करते हैं उसका एन से डिवाइड करता है, एन मतलब एन स्मॉल एन है यहाँ पे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, मतलब इसका मीन निकालते हैं हम। मेजर ऑफ डिस्पर्शन बताते हैं जो डिस्पर्स्ड हुआ है उसका वैल्यू पहले निकालनी है x माइनस म्यू होल स्क्वायर, उसका मीन निकालते हैं उसको हम बताते हैं वेरिएंस, ठीक है स्टूडेंट्स। ये वैल्यू क्यों बता रहा हूं मैं आपका CSI नेट पे, ये सेंस के ऊपर क्वेश्चंस आता है कि अगर डेटा सेट में ऐसा हो जाएगा वेरिएंस में क्या होगा, स्टैंडर्ड डिविएशन में क्या होगा। तो बस लास्ट वाला जो टर्म है दैट इज स्टैंडर्ड डिविएशन स्टूडेंट, स्टैंडर्ड डिविएशन क्या होता है, सिंपल सा बात है, स्क्वायर रूट ऑफ वेरिएंस। तो वेरिएंस और स्टैंडर्ड डिविएशन आप देख सकते हो दोनों ही प्रोपोर्शनल टू ईच अदर है। अगर स्टैंडर्ड डिविएशन ज़्यादा होगा वेरिएंस ज़्यादा होगा, वेरिएंस कम होगा स्टैंडर्ड डिविएशन ज़्यादा होगा, दोनों का ही काम है डेटा सेट कितना वेरी करता है, एक्यूरेसी कितना कम है ज़्यादा है ये चीज़ बताना। और पहला वाला जो तीन चीज़ देखा आपने मीन मीडियन मोड, वो बताता है सेंट्रल टेंडेंसी के बारे में, ठीक है। एनीवे बहुत नॉलेज हो गया, अब एप्लीकेशन का बारी आ गया। चलिए तो ये चीज़ आपको समझ में अगर आया है तो लेट अस ट्राई टू सॉल्व वन क्वेश्चन। Since we have talked a lot about these three things, let us start solving the questions PYQ with these ideas. Okay? So देखो PYQ कैसे आते हैं इसके ऊपर बेस करके। चलिए तो कौन सा PYQ पहले दूँ आपको, देखो ये वाला question 2016 पे आया था, question number 1 CSI NET का question है स्टूडेंट। अपीयरिंग फॉर एन एग्जाम इज डिक्लेयर्ड टू हैव फेल्ड द एग्जाम if his or her score is less than half the median score। देखिए अब देखते हैं कितने answers निकल के आते हैं। This implies option number 1 1/4 of the students
1/4 of the students appearing for the exam always fail. धीरज रखना, अच्छे से देखना, फिर बताना. स्टूडेंट अपीयरिंग फॉर एन एग्जाम इज डिक्लेयर टू हैव फेल्ड द एग्जाम इफ हीज और हर स्कोर इज लेस देन हाफ द मीडियन स्कोर. दिस इंप्लाइज 1/4 ऑफ द स्टूडेंट अपीयरिंग फॉर द एग्जाम ऑलवेज फेल. ऑप्शन टू, इफ अ स्टूडेंट स्कोर If a student scores, less than 1/4, of the maximum score. He or she always fails. Option number 3. If a student scores more than half of the मैक्स स्कोर, ही और शी. ये देखो इंग्लिश में ये चीज़ें है, बाइफर्केशन है ही और शी. आप अगर देखोगे हिंदी और मतलब जितना इंडियन लैंग्वेज है उसमें नहीं होता है. हम बताते हैं वो मतलब वो बस. ही और शी ऑलवेज फेल्स. नाउ ऑप्शन 4, इट इज़ पॉसिबल दैट No one fails. चलिए पढ़ लिया आपने, क्वेश्चन क्या है, समझ में आ गया कि नहीं आया, एक बार पढ़ दूं. अच्छे से ऑब्जर्व करना. अ स्टूडेंट अपीयरिंग फॉर एन एग्जाम इज डिक्लेयर्ड टू हैव फेल्ड द एग्जाम इफ हीज और हर स्कोर इज लेस देन हाफ द मीडियन स्कोर. मीडियन स्कोर आपको पता है, मिडिल वाला वैल्यू. दिस इंप्लाइज 1/4 ऑफ द स्टूडेंट अपीयरिंग फॉर द एग्जाम ऑलवेज फेल. सेकंड, इफ अ स्टूडेंट स्कोर्स लेस देन 1/4 ऑफ द मैक्सिमम स्कोर ही और शी ऑलवेज फेल्स. ऑप्शन 3, इफ अ स्टूडेंट स्कोर्स मोर देन हाफ ऑफ द मैक्सिमम स्कोर ही और शी will always fail. ये थर्ड ऑप्शन जो मैंने लिखा, जस्ट वन मिनट, स्कोर्स मोर देन, ये पासेस है राइट, ऑलवेज पासेस, ठीक है ना. और लास्ट ऑप्शन जो मैंने लिखा दैट इज इट इज पॉसिबल दैट नो वन फेल्स. बताइए, वैष्णवी ने बताया 2, मदन गोपाल ने बताया 2, इफ ए स्टूडेंट स्कोर लेस देन 1/4 ऑफ द मैक्सिमम 4. देखिए स्टूडेंट्स, हाँ यही होता है एप्टीट्यूड वाला क्वेश्चन. यहाँ पे कुछ और ही चेक किया जाते हैं. कोमल ने बताया 3, लग रहा है ना सारे ऑप्शन तो सही है, मतलब लास्ट वाले को छोड़कर. सारा ने बताया 2, नाउ 3. अच्छा चलिए, बहुत खूब बहुत खूब. तो ने बताया 2, कितना भारी, सोचिए सोचिए. चलिए पहले सुनते हैं वैष्णवी से. वैष्णवी गुप्ता, यू हैव सेड 2 इज द करेक्ट आंसर.
बताइए कि व्हाट डू यू थिंक एक स्टूडेंट कब फेल करता है। हेलो सर। हेलो वैष्णवी बताइए। सर एक मिनट क्वेश्चन बताना। क्वेश्चन है एक स्टूडेंट तब फेल करता है अगर वो मीडियन का हाफ मार्क्स से कम लाता है। यस सर। सर मीडियन मींस हाफ होगा ऐसा मैंने कंसीडर किया टोटल मार्क्स के हाफ एंड उसका भी हाफ हमें लेना है तो 1/2 × 1/2 मींस 1/4 तो अगर स्टूडेंट को 1/4 से लेस मार्क्स मिलते हैं तो वो फेल हो जाएगा तो इस वजह से मैंने सेकंड ऑप्शन क्लिक किया बिकॉज इफ अ स्टूडेंट स्कोर लेस देन 1/4 ऑफ द मैक्सिमम स्कोर शी ऑलवेज फेल। ओके ओके जस्ट वन मिनट। अब बातें ऐसा है कि देखिए क्वेश्चन क्या था इफ हीज और हर स्कोर इज लेस देन हाफ द मीडियन स्कोर। अब मीडियन स्कोर के बारे में क्या बताना है मीडियन स्कोर कब आता है जब ऑब्जर्वेशंस के बारे में बात होता है ये सुन लो। हेलो वैष्णवी ये सुन लो। यस तो मीडियन स्कोर कब आएगा जब सारे स्टूडेंट का स्कोर आप कलेक्ट करोगे उसका मीडियन आप निकाल के लाओगे ये सुन लो। यस सर। यस वेरी गुड। अब मान लीजिए ये एग्जाम्पल्स अच्छा होगा एग्जाम्पल्स मुझे बनाना पड़ेगा लास्ट वाला एग्जाम्पल जो हम लोगों ने लिया था यहाँ पे मीडियन क्या आया था 63.5 राइट ये सुन लो। यस यस अच्छा तो देखो पहला मैं ऑप्शंस लेकर बात करता हूँ ऑप्शंस लेकर बात करता हूँ तो अच्छा होगा समझना। पहला ऑप्शन था 1/4 ऑफ द स्टूडेंट्स अपीयरिंग फॉर द एग्जाम ऑलवेज फेल ठीक है ना 1/4 ऑफ द स्टूडेंट अपीयरिंग फॉर द एग्जाम ऑलवेज फेल और कंडीशन क्या था इफ हीज और हर स्कोर इज लेस देन हाफ द मीडियन स्कोर दिस इंप्लाइज दैट पर्सन फेल्स मीडियन स्कोर का हाफ स्कोर ठीक है ना। अब चलिए एग्जाम्पल पे यहाँ पे देखिए मीडियन है 63.5 उसका हाफ क्या बन जाता है वैष्णवी 63.5 का हाफ क्या बनता है कुछ 30 से ज्यादा 30 पॉइंट समथिंग कुछ ज्यादा होता है 31 पॉइंट समथिंग यस यस 31 पॉइंट समथिंग 31 पॉइंट समथिंग। तो देखो मीडियन का हाफ मतलब ये नहीं है कि वो डेटा सेट को भी 1/4 पोर्शंस में तोड़ेगा ये सुनो। Yes. तो मीडियन का हाफ के साथ डेटा सेट का 1/4 पोर्शन में मतलब डिवाइड हो जाना में डिफरेंस है ये समझ में आया कि नहीं आया पहले बताइए। पहला वाला ऑप्शन बहुत ही अच्छे से समझना होगा स्टूडेंट सिंपल सा नहीं तो मैं नया एग्जांपल ले लेता हूँ आप लोगों के लिए ठीक है नया एग्जांपल एक बनाता हूँ। मान लीजिए 10 स्टूडेंट्स है आपके क्लास में ठीक है। अब 10 स्टूडेंट्स के अंदर ये जो स्कोर है ऐसा स्कोर आया है 25 ऐसे हमको लिखना पड़ेगा छोटे से बड़े तक राइट ऑफ कोर्स ठीक है। तो छोटे से बड़े तक अगर हम लिखेंगे 25 मानिए कि 35 40 42 43 45 अब देखिए इसका मीडियन क्या हो जाता है स्टूडेंट कौन कौन बताएगा मुझे मीडियन क्या बन जाता है। देखो 110 ऑब्जर्वेशन है मतलब यहाँ के इसके बीच में 45 और 50 के बीच में तो मीडियन क्या बन जाता है स्टूडेंट चलिए इसको 55 ले लेते हैं ठीक है मीडियन को 50 बना देते हैं तो मीडियन देखो 50 बन जाते हैं सॉरी मीडियन जो है 50 बन जाते हैं तो मीडियन आपका 50 बन गया है ऐसा डेटा सेट ले लिया कि मीडियन 50 बन गया है। अब क्वेश्चन में पहला क्या था 1/4 ऑफ द स्टूडेंट्स अपीयरिंग फॉर द एग्जाम ऑलवेज फेल क्वेश्चन में क्या बताया गया था मीडियन से हाफ मीडियन का हाफ क्या बन जाता है स्टूडेंट 25 तो देखो 25 मीडियन का हाफ है उसके नीचे अगर कोई मिलेगा तो वो फेल करेगा
यस और नो? नरेश अनम्यूट योरसेल्फ, नरेश अनम्यूट योरसेल्फ, यस सर, राइट, यस और नो? अगर मीडियन का नीचे कोई किसी को मिलेगा तो वो फेल करेगा. ओके, लेट अस लिसन फ्रॉम, थैंक यू नरेश, जस्ट वन मिनट, लेट अस लिसन फॉर रूनी. रूनी ने बहुत सारे टाइम आंसर चेंज किया. रूनी आर यू देयर? रूनी पंडा आर यू देयर? हेलो रूनी आर यू देयर? आई कैन नॉट हियर यू, I cannot hear you. You are unmuted. I can see there must be any problem, some problem. Anyway, चलिए इसको बताएं. वैष्णवी, वैष्णवी आप ही अनम्यूट करो. आपने भी दोनों बार सोचा. नो यू आर नॉट ऑडिबल रूनी. वैष्णवी आर यू देयर? वैष्णवी गुप्ता? यस सर. थैंक यू. तो वैष्णवी आप बताइए, क्वेश्चन में क्या बताया गया है? 50 से हाफ, यानी कि 25 के नीचे जो जिसका मार्क्स होगा वो फेल करेगा. यस और नो? यस सर. अब देखो यहाँ पे पहला ऑप्शन, 1/4 ऑफ द स्टूडेंट्स अपीयर फॉर द एग्जाम ऑलवेज फेल. होगा क्या? हो रहा है क्या? 10 स्टूडेंट्स का 1/4 मतलब 2 स्टूडेंट्स ऑलवेज फेल करेगा ही करेगा, ऐसा हो रहा है क्या? नो सर, नहीं हो रहा है. मतलब ये ऑप्शन कभी नहीं हो सकता. अब आपको धीरे धीरे समझ में आएगा, एग्जाम्पल इसीलिए जरूरी है. इफ अ स्टूडेंट स्कोर लेस देन 1/4 ऑफ द मैक्सिमम स्कोर, ही शी ऑलवेज फेल्स. ठीक है, तो देखो यहाँ पे 1/4 ऑफ द मैक्सिमम स्कोर आ जाता है 90, 24. ठीक है ना, 24 आ जाता है. लेकिन इसका कोई गारंटी नहीं है ये हर वक्त सेटिस्फाई करेगा. मान लीजिए हाई स्कोर को मैं 100 ले लेता हूँ, हाई स्कोर को मैं अगर 100 ले लेता हूँ स्टूडेंट, तो देखो यहाँ पे अगर ये मीडियन जो है, मीडियन जो है ये 50 से ही अगर 52 बन जाता है, मान लीजिए ये है 43 और ये है 52, यानी कि ये अगर 50 से लेस बन जाता है स्टूडेंट, ठीक है, 105 का हाफ क्या बन जाता है, सॉरी 95 का हाफ क्या बन जाता है, 47.5, ये अगर बन जाता है मीडियन स्टूडेंट, तो देखो 100 वाला होता है तो ये सेटिस्फाई नहीं करेगा. 1/4 ऑफ 100 मतलब 25. पहले तो इसके नीचे कोई वैल्यू ही नहीं है. फर्स्ट ऑफ ऑल ये फिजिबल नहीं रहेगा क्योंकि इस डेटा सेट में इसके नीचे कोई वैल्यू ही नहीं है. अगर आप इस डेटा सेट को देखोगे उसके हिसाब से आपको सोचना पड़ेगा. और सेकेंड वाला चीज़, अगर होता भी ये हर वक्त सही नहीं है कि होने ही वाला है. तो मैं एग्जाम्पल्स लेकर आपको समझा रहा हूँ, इसको थोड़ा सा रिकलेक्ट करके खुद सोचना. जब तक आप खुद नहीं सोचोगे, फिल नहीं करोगे, आपको समझ में नहीं आएगा. ठीक है, तो देखो ये जो है ये भी सेटिस्फाई कभी कभार नहीं हो सकता है. इफ अ स्टूडेंट स्कोर लेस देन 1/4 ऑफ द मैक्सिमम मार्क्स, ही और शी ऑलवेज फेल्स. ऐसा भी हो सकता है कि 1/4 से कम मार्क्स वाला स्टूडेंट्स ही नहीं हो. जैसा ये एग्जाम्पल देखिए, इसमें 1/4 से कम मार्क्स वाला स्टूडेंट ही नहीं है. बेसिकली इस एग्जाम्पल पे कोई भी फेल नहीं किया है, नो स्टूडेंट्स फेल्ड. इस एग्जाम्पल पे कोई भी फेल्ड नहीं किए हैं. इस कंडीशन जो था कि मीडियन से हाफ से कम जो मार्क्स लेकर आता है वो फेल करेगा, उस कंडीशन से देखो यहाँ पे सारे स्टूडेंट पास कर चुके हैं. सो बेसिकली ऑप्शन 3 इज ऑल्सो रॉन्ग. इफ ए स्टूडेंट स्कोर मोर देन हाफ ऑफ द मैक्सिमम स्कोर, he or she will also passes. तो इसका कोई मतलब नहीं है स्टूडेंट. देखो पहला वाला जो मैंने ऑप्शन लिया था, यहाँ पे मैंने 96 ले लिया था और यहाँ पे मैंने 55 लिया था, ये 50 आ गया था. तो इसका हाफ मतलब 48 के ऊपर होगा तो पास करेगा, इसका कोई गारंटी नहीं है. अगर एक वैल्यू 49 हो जाते तो वो कभी नहीं कर पाते. तो इसका भी कोई गारंटी नहीं दे सकते हो आप कि हर वक्त आप ये सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि यहाँ पे जो गेम खेला गया है स्टूडेंट दो कंसेप्ट के साथ. मीडियन बताते हैं पोजीशन. मीडियन का जो वैल्यू होता है वो डेटा सेट में हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है. अब मीडियन का वैल्यू का हाफ मतलब ये नहीं है कि वो 1/4 पोजीशन बताते हैं, वो है वैल्यू का हाफ, वो पोजीशन का हाफ नहीं है. तो एक मीडियन वाला कंसेप्ट पे वैल्यू आता है, उसके साथ साथ पोजीशन आता है. वो 1/2 मतलब हाफ पोजीशन पे रहता है. टोटल डेटा सेट को दो पोर्शन में डिवाइड करता है. इट डजंट मीन उसका वैल्यू का भी हाफ और 1/3
और आप बताइए टू थर्ड ऐसा बर्ताव करेगा जो उसको करना चाहिए वैल्यू वाइज, ठीक है। तो ये चीज समझना बहुत जरूरी है स्टूडेंट, उसका पोजीशन और उसका वैल्यू, दोज आर टू पर्सपेक्टिव ऑफ मीडियम। कितना बढ़िया क्वेश्चन है, देखिए सर अगर हम मीडियन की जगह मीन लेते, अगर वहां मीन होता तो हम वो अप्लाई कर सकते थे क्या? कौन सा? ये 1/4 वाला कांसेप्ट जो हमने रॉन्ग, हमने जो अप्लाई किया। आपने क्या अप्लाई किया सर? जैसे हमने जो अप्लाई किया 1/4 ऑफ मीडियन, वो एप्लीकेबल नहीं था ना, अभी आपने बताया। तो अगर मीडियन की जगह मीन दिया होता क्वेश्चन में, एक सेकंड, कौन सा ऑप्शन के बारे में बता रहे हो बताइए, और भी क्लियर बता सकते हो आपको कौन सा ऑप्शन? सर एक मिनट, क्वेश्चन बताना। क्वेश्चन है कि मीडियन जो है, मीडियन स्कोर का हाफ स्कोर जो होता है उसके नीचे अगर रहेगा तो वो फेल करेगा। जैसे हाफ ऑफ द मीडियन स्कोर लिखा था ना, तो हाफ ऑफ द मीन स्कोर लिखा रहा अगर। अच्छा, हाफ ऑफ द मीन अगर हो, हाफ ऑफ द मीन अगर होता है स्टूडेंट, तो देखिए ऐसा कोई गारंटी नहीं है ना। मान लीजिए सारे ऑब्जर्वेशन 50-50-50 है वैष्णवी, तो मीन क्या हो जाएगा? मीन 50 हो जाएगा, मीन का हाफ मतलब 25 हो जाएगा, वो डेटा सेट में ही नहीं रहेगा। ओके, समझ में आया वैष्णवी? वो वाला सोच नहीं है, सोच है आपको ये कंसेप्ट इतना तगड़ा होना चाहिए। शुभ बताइए कैसा लगा क्वेश्चन? कंसेप्ट इतना तगड़ा होना चाहिए कि आपको एग्जांपल आप सोच सके हो, उसको फील कर सको। समझ में आया कि नहीं आया स्टूडेंट्स? समझ में आया कि नहीं आया? ये क्वेश्चन 2016 का क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। हाँ, तो यही होता है एप्टीट्यूड वाला क्वेश्चन जो होता है। स्टैटिस्टिक्स मान लीजिए आपने बहुत पढ़ लिया, देखिए हर नॉलेज के एक डिफरेंट चीज होता है, डिफरेंट एप्लीकेशन होता है। तो जो लोग स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहे हैं, मे बी उनको स्टैटिस्टिक्स में बहुत नॉलेज है, लेकिन ये वाला क्वेश्चन ये अलग तरीका का क्वालिटी को ढूंढता है स्टूडेंट्स के बीच। तो यहाँ पे आपको जितना पढ़ाई कर रहे हो उसको इतना अच्छे से कंसेप्चुअली करना होगा सच दैट ये घूमता फिरता हुआ क्वेश्चंस को आप कर सको, ठीक है स्टूडेंट्स? आई होप आपको समझ में आया ये सारा। बताइए सर, नहीं समझा थोड़ा सा एक बार रिपीट कर दें। सारा सिंपल सा बात है, देखिए यहाँ पे बताया गया है अ स्टूडेंट अपीयरिंग फॉर एन एग्जाम इज डिक्लेयर्ड टू हैव फेल्ड द एग्जाम इफ हिज और हर स्कोर इज लेस देन हाफ द मीडियन स्कोर, ठीक है। पहले तो आपको समझना है मीडियन किसको बताते हैं। मीडियन हम ढूंढते हैं कुछ ऑब्जर्वेशन का। तो पहले गलती जो हम कर लेते हैं, हम सोचते हैं मार्क्स है 1 to 100 और मीडियन मतलब 50, उसका 1/2 मतलब 25 ही होगा। ऐसा सोचना नहीं है, आपको सोचना होगा ऑब्जर्वेशन लेकर। ऐसा हो सकता है सारे स्टूडेंट्स 30-30-30-30 ऐसा मार्क्स लेकर आया, ठीक है ना। तो देखो जैसे एग्जाम्पल हम लोगों ने कंसिडर किया सारा, इसमें देखो मीडियन का हाफ, मीडियन 50 बन जाता है, 50 का हाफ देखो 25 होता है, उसके नीचे कोई नहीं है, मतलब फेल करने का कोई मतलब चांसेस ही नहीं है कि करेगा ही। तो देखो उसी ऑब्जर्वेशन से आप बता सकते हो 1/4 ऑफ द स्टूडेंट्स अपीयरिंग फॉर द एग्जाम ऑलवेज फेल, ये कभी कभार नहीं भी हो सकता है। ट्रूथ सारा, आर यू देयर? यस सर। देखो ये नहीं भी हो सकता है, सारे भी पास कर सकता है। ओके सारा, तो ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ लेना चाहिए कि मीडियन 50 है, इसका मतलब ये नहीं है उसका हाफ का नीचे वाला वैल्यूज भी डेटा सेट में रहेगा। मीडियन तो दो वैल्यूज का बीच का वैल्यू है। हां सर, बेसिकली पोजीशन इज नॉट डिपेंड ऑन वैल्यूज। लाइट, वेरी गुड, इससे अच्छा क्या बात हो सकता है। पोजीशन डज नॉट डिपेंड्स ऑन वैल्यू, वैल्यू डज नॉट डिपेंड्स ऑन पोजीशन। कैन यू गिव एग्जांपल फॉर ऑप्शन 3? इफ अ स्टूडेंट स्कोर्स मोर देन हाफ ऑफ द मैक्सिमम स्कोर, बताया ना, चेंज करके बताया ना नॉलेज। मैंने यहाँ पे 100 ले लिया था, ये थोड़ा सा चेंज करो सच दैट 48 आ जाएगा। तो 100 का हाफ क्या होता है 50, सॉरी यहाँ पे मैंने 96 ले लिया, ये चेंज करके देखो यहाँ पे 50 आ गया। तो 50 का हाफ क्या है 48, 48 के ऊपर ये रहेगा तो पास करेगा, कोई गारंटी नहीं है। यहाँ पे 48 के ऊपर 55 है, सही है, लेकिन अब मान लीजिए ये जो हाई स्कोर इसको कम कर दीजिए, 80 कर दीजिए। नरेश आप देखिए 80 का हाफ क्या होता है, क्या बताया गया? इफ ए स्टूडेंट स्कोर्स मोर देन हाफ ऑफ द मैक्सिमम स्कोर ही शी ऑलवेज पासेस। अच्छा कुछ नहीं नरेश, ये बहुत ही सिंपल है, मैं बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे 35
इरेज कर दीजिए, यहाँ पे 41 लीजिए, 41 लीजिए, 42.5 ले लीजिए, 1 2 3 4 5, हाँ बस हो गया आपका क्वेश्चन। 80 का हाफ क्या होता है? 40, 40 का नीचे फेल करेगा। देखो ये सही नहीं है, हाफ ऑफ द मीडियन नहीं नरेश, क्वेश्चन का आंसर था इफ ए स्टूडेंट स्कोर्स मोर देन हाफ ऑफ द मैक्सिमम स्कोर ही और शी ऑलवेज पासेस। अच्छा एक मिनट, ही और शी ऑलवेज पासेस, नरेश आप कर सकते हो, ये चीज बहुत डिफिकल्ट कुछ नहीं है। आपको इसका जो मैक्सिमम होगा इसका हाफ जो है उसको मीडियन का हाफ से कम लेना पड़ेगा, मतलब इसके बीच में जो वेरिएंस है वो बहुत कम लेना पड़ेगा नरेश, कोई डिफिकल्ट बात नहीं है ये चीज। मैं देता हूँ आपको एग्जांपल, वेट, 1 2 3 4, नॉट 1 2 3 4, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट, मान लीजिए 8 डेटा से नरेश, आर यू देयर नरेश, अनम्यूट योर सेल्फ। इसका मीन मीडियन क्या बन जाएगा? 1 2 3 4 1 2 3 4, यहाँ पे बन जाएगा 6.5 का हाफ, मतलब 3.25 से ऐसा 3.25 हो जाएगा, तो 3.25 इसका मीडियन है, 3.25 इसका मीडियन है, ठीक है। नरेश ये एग्जांपल बनाना थोड़ा तो टाइम टेकिंग हो रहा है, यू आल्सो थिंक अबाउट, आई विल जस्ट गिव एन एब्स्ट्रैक्ट प्रूफ सर। क्या एब्स्ट्रैक्ट प्रूफ क्या है आपका? सो ऑप्शन सी सेज मोर देन हाफ ऑफ मैक्स इज पास, राइट? हां बताइए, सो वी हैव टू प्रूव इफ दिस इज, आई मीन देयर मस्ट बी अ केस वेयर मोर देन हाफ ऑफ मैक्स विल बी फेलिंग, राइट? So that means max by 2 must be less than median by 2. तो वही तो मैं बताया, max का जो max का 2 से divide करके जो value आएगा, let max be any maximum value that is possible. I am not taking which is the maximum value. Okay, okay. So max by 2 has to be less than median by 2 if option C is, I mean if option C is wrong. So it means you are gonna say maximum should be less than median. Yes, that is not possible. Maximum has to be equal to median. Yeah, I got your point. But the thing is, if a student scores more than half of the max score, he or she always passes. Sir, I gave 4 is correct. I mean, I am okay with that. I am thinking option C must have failed rather than pass. Other than that, I am fine totally. If a student not fail, it's about pass. But if a student scores more than half of the maximum score, he or she always passes. Okay, I'll try to give you an example. आपका logic मुझे समझ में आया, I'll think about it, okay, Naresh. So now let's try to solve one more question. ठीक है, I hope आपको समझ में आया जो चीज़ जो concept में बताने का try कर रहा था कि median का position और median का value, इन दोनों का दोनों को लेकर जो confusion create किया गया है वो आपको समझना है, ठीक है। Anyway, Naresh, I got your point. Naresh ने बताया maximum by 2 must be less equal
मीडियन बाई टू, अगर ये चीज़ होना चाहिए आपको तो मैक्सिम जो आपका मीडियन है, आप नॉन ट्रिवियल केस में सोच रहे हो, थोड़ा और आप भी सोचिए, मैं भी सोचता हूँ, बाद में बात होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन फोर ज़रूर करेक्ट होगा, ऑप्शन थ्री हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। अभी तक जो भी एग्जाम्पल लेकर हम लोग ने बात किया, ऑप्शन थ्री भी करेक्ट हो रहा है, बट ऑप्शन फोर इज मोर करेक्ट। If such sense arise in the examination, always go with the option which is always correct, या फिर 100% correct, ठीक है, बहुत ही authentic way पे option 4 correct हो रहा है। It is possible that no one fails, उसका example भी मैं दिखा दिया आपको कि जो example यहाँ पे given है इसमें कोई भी fail नहीं किया है और it's very easy to form this example, okay? तो आपका exam में कभी कभार questions आता है, human ही करता है, उससे भी गलती होता है, लेकिन what they are trying to फाइंड वो आपको समझना है, क्योंकि एग्जाम में आपको मार्क्स लेना है, आप आर्गू नहीं कर पाओगे उस टाइम पे, राइट? लेकिन ऑफ कोर्स प्रिपरेशन के टाइम पे आपके अंदर ये खोज रहना चाहिए। चलिए उसके बाद एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन का जो ये भी उसके ऊपर है, क्वेश्चन टू में भी इसी आइडिया के ऊपर है, करिए टू फॉरेस्ट पैचेस and this is again a CSI net question, have respectively, I hope यहाँ पे more than 100 and 200 teak trees of the same age in a given season all trees shed some of their leaves. At random, the daily total collections of the leaf litter from the two patches are expected to have, ये 2019 का क्वेश्चन है स्टूडेंट। तो जो क्वेश्चंस मैं यहाँ पे दे रहा हूँ ये आइडियाज अच्छे से समझना है आपको आज ही। Nearly equal means standard deviation and coefficients of variation. तो ये क्या है मैं बताता हूँ आपको, coefficient of variation. ऑप्शन टू डिफरेंट मीन्स नियरली इक्वल स्टैंडर्ड डेविएशन and coefficient of variation, ठीक है। ऑप्शन थ्री जो है स्टूडेंट वो बता रहा है डिफरेंट मीन्स नियरली इक्वल स्टैंडर्ड डेविएशन
स्टैंडर्ड डिविएशन एंड डिफरेंट सीवी कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, ठीक है सीवी। सो फोर्थ क्या है, फोर्थ इज सेइंग यू द डिफरेंट मीन्स and standard deviation but nearly equal CV. Student coefficient of variance, देखिए तीनों चीज है यहाँ पे, mean, standard deviation, coefficient of variance. Coefficient of variance का जो definitions होता है, जो variance आपने निकाला, variance divided by mean, मतलब कुछ data set है उसका variance, मतलब xi minus mu whole square divided by n, डिवाइडेड बाई मीन मतलब समेशन एक्स आई बाई एन, इसका परसेंटेज निकाल कर भी आप कर सकते हो या फिर रेशियो से भी आप बता सकते हो। इसको हम बताते हैं कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस। तो आप समझ सकते हो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस दोनों चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, एक होता है वेरिएंस, दूसरा होता है मीन। ये होता है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस। तो अगर आपको अच्छे से मीन समझ में आता है, वेरिएंस समझ में आता है, तो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस समझना भी कोई मुश्किल वाला बात नहीं है। अब जल्दी से मुझे बताइए ऑप्शंस पहले देख लीजिए क्या क्या वेरी करता है। पहला ऑप्शन में बताया गया है नियरली इक्वल मींस स्टैंडर्ड डेविएशन एंड कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, डिफरेंट मींस नियरली इक्वल स्टैंडर्ड डेविएशंस एंड कोएफिशिएंट्स ऑफ वेरिएंस, एंड थर्ड डिफरेंट मींस नियरली इक्वल स्टैंडर्ड डेविएशन एंड डिफरेंट कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, एंड उसके बाद डिफरेंट मींस एंड स्टैंडर्ड डेविएशन बट नियरली इक्वल कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस। क्या सिचुएशन है, ये सिचुएशन है, सोचिए और बताइए, ठीक है। क्या होगा, क्या होगा इसका आंसर, सोचिए। दो सिचुएशन है स्टूडेंट, एक में 100 टीक ट्रीज है, एक में 200 टीक ट्रीज है, दोनों में सेम आर्बिटरीली रैंडमली उससे लीव्स जो है गिर रहा है, ठीक है। तो ये जो लीव्स है ये गिर रहा है, आपको क्या ढूंढना है, द डेली टोटल कलेक्शन ऑफ द लीफ लीटर from the two patches are expected to have nearly equal means, ठीक है। तो daily collection मतलब daily collections का data हो रहा है, daily collection का data हो रहा है, 100 tick trees है, 200 tick trees है, उनमें से दोनों से ही arbitrarily randomly जो leaf है वो झर रहा है। तो अब question समझ में आ गया आप लोगों को, आंसर्स देखिए, नियरली इक्वल मींस स्टैंडर्ड डेविएशन एंड कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस क्या हो जाएगा, सोचिए और बताइए। What, Rooney, what is saying? What you are saying? Going for positivity? क्या बताना चाहते हो? इस क्वेश्चन को करने से और भी बेहतर तरीका से आपको पता चल जाएगा क्या होता है मीन, क्या होता है, मैं बार बार बता रहा हूँ स्टूडेंट, इसके बारे में अच्छा सा आपको अंडरस्टैंडिंग रहना पड़ेगा, नॉट फॉर्मूला नथिंग जस्ट आइडिया,
नरिश का एग्जांपल अभी भी सोच रहा हूँ मैं. ओके ओके उसमें क्या था. यहाँ पे हाफ ऑफ द मैक्सिमम कोड, ये ना ये जो ऑप्शन है इसमें ही गलती है. नरेश यू आर करेक्ट, मुझे लग रहा है ऑप्शन में ही गलती है. वो ऑप्शन में अगर वन फोर्थ हो जाता तो सही है, वन फोर्थ के ऊपर जितना स्कोर होगा वो पास करेगा. तो देखो बहुत इजीली आप कंस्ट्रक्ट कर सकते हो, मतलब ये क्वेश्चन जो था इसमें अगर वन फोर्थ हो जाए ना ये चीज़ तो सही हो जाता है. तो ये क्वेश्चन बिल्कुल सेम ही रखो, जस्ट इफ अ स्टूडेंट स्कोर्स मोर देन वन फोर्थ ऑफ द मैक्सिमम स्कोर ही और शी ऑलवेज पासेस, अदरवाइज क्वेश्चन जो है उसमें दो आंसर आ जाएगा. और आपको तो पता ही है CSI नेट में सिर्फ एक आंसर करेक्ट होता है और उसका आंसर था सी. तो देखिए शुभो ने बताया कि ये टू फॉरेस्ट है, एक में 100 टीक ट्रीज है, एक में 200 टीक ट्रीज है. मतलब आपका डेटा जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है वो डिफरेंट है, बाकी सेम है. डेटा आर्बिट्रली रैंडम हो सकता है, 100 टीक ट्रीज है उसमें से जो लीव्स है वो झड़ रहा है, तो उसमें एक में 100 ऑब्जर्वेशन है दूसरे में 200 ऑब्जर्वेशन है. तो एक दिन पे आपको इसका डेटा निकाल कर देखना पड़ेगा मीन स्टैंडर्ड डिविएशन वेरियंस के बारे में. नियरली इक्वल मीन स्टैंडर्ड डिविएशन एंड कोएफिशिएंट ऑफ वेरियंस, शुभो ने बताया तीनों ही चीज सेम रहेगा. डू यू एग्री विथ हिम शुभो ने बताया कि डेटा नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन अलग चाहे वो अलग हो, लेकिन रूनी ने बताया नो. अच्छा रूनी ने बताया नो, तो क्या हो सकता है स्टूडेंट बताइए. मीन्स इक्वल स्टैंडर्ड डिविएशन कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन मतलब वेरिएंस डिवाइडेड बाय मीन, क्या हो जाएगा. अच्छा शुभो ने बहुत पहले एक सिंपल लॉजिक भी बताया, मीडियन वैल्यू डज नॉट डिपेंड ऑन मैक्स वैल्यू, तो ऑप्शन टू एंड थ्री ओन्ट बी ट्रू ऑलवेज. अच्छा कौन सा वो लास्ट वाला क्वेश्चन के लिए राइट. हाँ शुभो वी डू एग्री विथ यू, मीडियन वैल्यू डज नॉट डिपेंड ऑन मैक्स वैल्यू, सो फॉर ऑप्शन टू. बट शुभो द प्रॉब्लम इज मीडियन का हाफ बताया गया है ना, तो आपको देखना ऐसा कंस्ट्रक्ट करने में बहुत दिक्कत हो जाता है. मीडियन का हाफ के ऊपर जो आता है वो पास कर जाता है ठीक है, और मीडियन चाहे वो हाफ ना हो लेकिन वी डू एग्री, फिर भी हम सोच कर देखेंगे. लेकिन देखिए अगर मीडियन बाई टू से मैक्सिमम बाई टू कम होता है जो सिंपल लॉजिक नरेश ने बताया, तो मैक्सिमम जो है मीडियन से कम बन जाते हैं, वो तो पॉसिबल नहीं है ना. तो एनीवे इसका आंसर तो बताइए. शुभो ने बताया कि जो स्टैंडर्ड डेविएशन है, मीन है, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस है, सारे चीज सेम रहेगा. रूनी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आर डिफरेंट, नंबर्स आर डिफरेंट मतलब ऑब्जर्वेशंस की बातें हो रहा है. प्रीति ने बताया वन. शुभो अनम्यूट योर सेल्फ, बताइए क्यों आपको लगा कि सब सेम रहेगा. इंट्यूटिवली बोला, अब अनम्यूट कीजिए खुद को, आपका इंट्यूशन ही सुनना है मुझे. हेलो शुभो आर यू देयर. हेलो सर. हेलो गुड आफ्टरनून, आफ्टरनून गुड इवनिंग. गुड इवनिंग सर. बताइए क्या इंट्यूशन है आपका. सर आई एम नॉट श्योर अबाउट माय आंसर, बट सर मुझे इंट्यूटिवली लगा कि ऑप्शन वन होगा क्योंकि. अच्छा बताइए मीन क्या होता है. पहले हाँ सर मीन क्या होता है. हाँ सर, अगर देखा जाए तो मीन जो है दैट इज द अमाउंट ऑफ लीव्स गैदर्ड डिवाइडेड बाय
the number of trees. ठीक है, मतलब number of observation divided the sum of the observation divided by number of the observation, right? Yes. तो पहले 100 trees था शुभो, पहले 100 trees था, second पे 200 trees हुआ. तो कहीं पे एक जगह पर, let me tell you, देन मेरा आपका ही बात. Yes sir. Yes sir. तो कहीं पे जाके आपने एक चीज assumption किया आपकी intuition पे कि हर एक ट्री जो है सेम अमाउंट ऑफ लीव्स को गिरा रहा है. बट ये क्या सही है? क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है. यहाँ पे क्या बताया? ऑल ट्रीज शेड सम ऑफ देयर लीव्स एट रैंडम. व्हाट डज इट मीन? ऑल ट्रीज शेड सम ऑफ देयर लीव्स एट रैंडम, मतलब उसका नंबर का कोई हिसाब नहीं है. वन भी हो सकता है, फाइव भी हो सकता है, दस भी हो सकता है, एक भी हो सकता है. तो देन इसीलिए आपको लगा कि मीन सेम रहेगा. अगर मानिए रैंडमली गिर रहा है तो ये भी तो हो सकता है इसका 100 ऑब्जर्वेशन पे जो जो आया है, उसका 200 ऑब्जर्वेशन पे जो जो आया है, बिल्कुल डिफरेंट है. गॉट इट शुभो? शुभो आर यू देयर? यस सर. देखिए कहाँ पे एप्टीट्यूड में ये जो क्वेश्चंस है, ये क्वेश्चंस में जो मेन बात है कहाँ पे रहता है? लैंग्वेज, ऑब्जर्वेशन स्किल्स आपके अंदर ऐसा होना चाहिए कि ये सारी चीज़ें आपको आँखों में आए. ये तो देखो स्टूडेंट्स, मीन जो है बिल्कुल डिफरेंट होगा. तो पहले तो मीन सेम वाला ऑप्शन आप कैंसिल कर दीजिए. मीन सेम वाला ऑप्शन कहाँ पे है? नियरली इक्वल मीन्स कभी नहीं, डिफरेंट मीन्स अच्छा, डिफरेंट मीन्स तीनों ऑप्शन में हो सकते. इसीलिए देखिए पहला ऑप्शन तो बिल्कुल गलत है, वो तो पहले ही जाना चाहिए और क्वेश्चन सेटर भी पता है कि वो सही नहीं होगा, इसीलिए बाकी तीनों ऑप्शन में सेम डिफरेंट मीन्स देकर रखा है. तो ये तो पहले आपको पकड़ना चाहिए. ठीक है, अब बाकी का चीज नरेश कुमार बताएगा. नरेश बताइए, उन्होंने बताया ऑप्शन थ्री इस करें. बट सर स्टैंडर्ड डेविएशन और वो कॉफी वेरिएंस सेम है तो उसके. प्रीति आपने वन बताया था, आपको समझ में आया ना इक्वल मींस नहीं होगा? यस सर. सर पहले तो मैं 20 मिनट से इसी को समझ रही हूँ, दिमाग भी नहीं काम कर रहा मेरा. नो ये होता है, आज बहुत लॉजिकली बातें हुआ, ज्यादा बातें हुआ. ठीक है, इसीलिए मैं ये सारी चीज सोचना नहीं चाहता हूँ क्लास के टाइम. नरेश ने भी जो क्वेश्चन किया बहुत ही अच्छे हैं. सर सुबह से तो सुनते सुनते सर वो और भी दिमाग नहीं काम कर रहा है. कॉलेज में भी सुने और यहाँ भी आकर. अच्छा, तो बहुत क्लासेस हो रहा है आपको? नहीं नहीं ऐसा नहीं होना नहीं सर, कॉलेज भी मेरा रहता है ना, तो कॉलेज से आने के बाद मुझे क्लास करना पड़ता है. मतलब कॉलेज में पढ़ाते हो आप या पढ़ते हो? नहीं पढ़ते सर, एमएससी फाइनल है मेरा. एमएससी फाइनल है, फिर तो बहुत सही है कि. लेकिन बहुत सारा क्लास हो रहा है आपको, थोड़ा सा रिलैक्स भी करिए जरूर. ठीक है, क्योंकि सोचने वाला आपका इस लेवल पे आके पूरा देखना कि पार्ट सी मानिए आपका एग्जाम होता है. ऐसा नहीं कि सर बिल्कुल डिफरेंट है, जो मैथ हम लोग पढ़े थे उससे बिल्कुल डिफरेंट है. इसमें लॉजिकली समझना और दिमाग वैसे ही काम अब नहीं कर रहा है मेरा. ठीक है कोई बात नहीं, आज कल तो करेगा, आज नहीं कर रहा है तो क्या है. ठीक है कोई बात नहीं, जस्ट आप सबसे बड़ी बात आप जुटे रहे हो, इतने सब के बाद भी आप फाइट कर रहे हो प्रीति, दिस इज द बिगेस्ट पार्ट. ओके सो जस्ट कीप डूइंग दैट, रेस्ट ऑफ द थिंग्स विल फॉलो. ठीक है, तो लेट अस लिसन फ्रॉम नरेश. नरेश कुमार बताइए, आपने बताया थ्री इज द ऑप्शन, क्यों? सर एज यू एक्सप्लेन मीन विल बी डिफरेंट बिकॉज़ 100 एंड 200 ट्रीज अंटिल इट इज इनफाइनाइट नंबर ऑफ ट्रीज वी आर कंसीडरिंग मीन विल बी डिफरेंट. सो व्हाई यू आर थिंकिंग अबाउट इनफाइनाइट नंबर ऑफ ट्रीज? इनफाइनाइट नंबर ऑफ ट्रीज बिकॉज़ इफ एज इज सेम, इफ वी हैव इनफाइनाइट नंबर ऑफ ट्रीज द मीन वैल्यू विल बी सेम. आई एम अस्यूमिंग, I mean, since the question observation... Okay, anyway, okay, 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 anyway, let's just come back to the scenario. Yes, sir, right? Yes, sir. Okay, now batai. Now, for variation case, since same age is given, the lowest senescence of will be kind of same for both 100 and 200 as well as highest. So the variance will be same with respect to mean. Why variance is same? For a given age of a tree, its least possible shedding of leaves as well as most possible shedding of leaves will be constant. Why? So therefore, who said you ki all the trees contain same amount of leaves? Because same age is given, sir. Same age is given.
अच्छा तो इतना साइंस सेम एज पे क्या सेम नंबर ऑफ लीव्स ट्री होता है? नो आई एम नॉट सेइंग सेम नंबर ऑफ ट्रीज, आई एम सेइंग से फॉर एन इंडिविजुअल ट्री द लीस्ट पॉसिबल शेडिंग ऑफ लीव्स एज वेल एज मोस्ट पॉसिबल शेडिंग ऑफ लीव्स फॉर अ ट्री फॉर दैट एज विल बी डिफाइंड एंड दैट विल बी सेम फॉर ऑल 300 ट्रीज. हाउ यू कैन से दैट विद साइंस सपोर्ट? Okay, even if that's not the case, the least possible number of shedding of leaves is zero, and maximum shedding of leaves is, say, all the leaves in the tree. Even in that particular tree, maybe the tree has 1,000 leaves, maybe some leaves, trees have 500 leaves. Yes, sir. Even the humans are of not of same height, same structure. Anyway, so bataiye. Yes, sir, but again, if we calculate variance with respect to mean and we square it, I'm assuming that variance ke liye itna kuch zarurat nahi hai na, aapko kya zarurat hai? Mean zarurat hai and observation ka difference hai, 100 hai ya phir 200 hai, to mean aayega aapka 100 ke liye, 200 ke liye kuch mean aayega. Ab uske liye variance nikaloge, iske liye variance nikaloge, but logic kya hai ye do, aap sahi ho, you are correct ki variance same rahega, lekin kyun same rahega, ye mera question. You are correct. Three is the correct option. You are correct, Naresh. आपका intuition सही जगह पर गया है, लेकिन उसको आप logically define करने का कोशिश कीजिए. आपको आएगा जरूर, बताइए. Hello. Yes, sir. I assume that the least number and most shedding leaves of both forests would be same. Therefore, variance would be same. And if variance is same, then since coefficient of variance is divided by mean, that would be different. So my only problem was to get to the intuition that nearly same variance is the standard deviation is there. I got it. Thank you so much, Naresh. Thank you so much. Students, देखिए जो of course ये question जो है थोड़ा सा intuitively करना पड़ेगा क्योंकि कोई data नहीं है. आपके पास सिर्फ नंबर ऑफ ट्रीज है, उससे आपको गेस करना पड़ेगा. इसीलिए देखिए जो क्वेश्चन में एक बात कहा गया है, नियरली इक्वल, दे आर नॉट सेइंग एग्जैक्टली इक्वल, राइट? सो दे आर ओनली ट्राइंग टू फाइंड आउट कि आपके अंदर वो सेंस है क्या, जिससे आप सेंस कर सकते हो वेरियंस क्या है, मीन क्या है. तो देखो, मीन अगर आप फेस करते हो, सेंस करते हो, तो सिंपल बात है, आपको समझ में आ गया कि मीन डिफरेंट होगा. अब वेरियंस के बारे में सोचना है स्टूडेंट, तो वेरियंस क्या होगा? वेरियंस जो है एक ऐसा चीज है, कैसे हम डिफाइन करते हैं? ऑब्जर्वेशन, पहले बार पहले गार्डन के लिए 100 ट्रीज है, ठीक, ट्रीज ही है. तो 100 ट्रीज के लिए कुछ जो पत्ता गिरा है, जो लीव्स गिरा है, उसका नंबरिंग आपने कर लिया, कहीं पे 5, कहीं पे 7, कहीं पे 10, कहीं पे 12, देयर इज नो सर्टेन वैल्यू, बट ऑफकोर्स उसका एक मीन वैल्यू रहेगा. मीन वैल्यू मतलब पूरा को साम करके उससे डिवाइड करके जो वैल्यू आता है. अब हर एक से अगर आप मीन को सब्ट्रैक्ट करते हो, अब देखो 100 ऑब्जर्वेशन में मीन से कुछ डिफरेंसेस आएगा, ठीक है ना? तो मीन जो है वो डिफरेंट चाहे हो, मीन डिफरेंट है डेटा सेट का, लेकिन जो वैरी करने वाला चीज़ें है उसका स्क्वायर निकाल कर जब हम मीन निकालते हैं, यानी कि जब वेरियंस निकालते हैं, वहाँ पे एक इक्वालिटी बहुत करीबी आएगा. करीबी क्यों आएगा? क्योंकि पहले आपका जो थोड़ा सा सेंस को समझने की कोशिश करना, आपको पहले जो डेटा सेट था उसमें जिसका मीन निकाले थे आपने, वहां पे जो वैल्यूज था बहुत ही बिखरा हुआ था, रैंडम वैल्यूज था, दे डोंट हैव एनी स्ट्रक्चर बिटवीन देम, दे आर सो रैंडम दैट वन कैन बी 2, वन कैन बी 98, वन कैन बी 70, वन कैन बी 65, बट व्हेन यू हैव मीन देयर विल बी अ रैंडमनेस जो है वो कम हो जाएगा, क्योंकि मीन से डिस्टेंस आप निकालोगे, और मीन एक ऐसा वैल्यू है, आप देखना वो जब हम सारे वैल्यूज से, रैंडम वैल्यूज से आप उसका वैल्यू निकालते हो, सिंस वो मीन है, याद रखना, लाइक सीजी, वो एक ऐसा मीन है जिससे सारे डिस्टेंस जो है उसमें रैंडमनेस कम हो जाएगा उस डेटा सेट का, जो आप जब भी आप वो निकालते हो, वेरियंस निकालते हो, यानी कि मीन निकालते हो उस डेटा सेट का, क्या किया आपने, डिस्टेंसेस ले लिया, डिस्टेंसेस लेकर उसका क्या किया, स्क्वायर किया, उसका फिर से मीन किया. ये स्क्वायर भी लेता है हम परफेक्शंस के लिए, और भी, तो उसका स्क्वायर किया, उसका मीन किया, फिर भी वहां पे 200 ट्रीज की जगह पर भी पहले बिखरा हुआ वैल्यूज था, कहीं पे 2, कहीं पे 8, कहीं पे 250, कहीं पे 60, कहीं पे 70, कुछ भी.
अब इसको क्या क्या एक मीन निकाला, एक बीच वाला वैल्यू निकाला, उस बीच वाला वैल्यू से हर एक का डिस्टेंसेस निकाला, तो एक अच्छा रैंडमनेस कम हो गया सेट ऑफ डेटा में। अब इसका जब आप मीन निकालोगे, सीन्स द नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन आपका सेम है, मतलब वहाँ पे 100 था यहाँ पे 200 था, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन आप मीन निकाले हो और दोनों ही ट्रिक फ्रेज है, सो देयर मे बी मस्ट बी अ सिमिलरिटी। ऐसा नहीं होगा किसी ट्रिक से 5 पत्ता गिरा है, किसी ट्रिक से 5000 पत्ता गिरा है, ऐसा कभी नहीं हो सकता। देयर मस्ट बी अ सेम सिमिलरिटीज, राइट, दैट इतना इनसेन कभी नहीं बन सकता। तो इसीलिए तो इस क्वेश्चन में वो चीजें बहुत बार मेंशन किया गया है कि सेम एज का है ट्री, टीक ट्रीज है, वो भी टीक ट्रीज है, इतना कुछ क्यों मेंशन किया गया है, क्योंकि उसके बीच में थोड़ा सा सिमिलरिटीज तो होना चाहिए, लेकिन रैंडमनेस डिफरेंट हो सकता है। जो बात नरेश ने किया वो बिल्कुल सही है, लेकिन उन्होंने डेफिनेट बता दिया कि इसका लीस्ट और मैक्सिमम सेम होगा, ऐसे हम नहीं बता पाएंगे, लेकिन उसका जो एक रेंज होगा उस रेंज में ही वो वैरी करेगा। देयर मस्ट बी अ सेम रेंज, देयर कैनॉट बी वी कैनॉट हैव एनी इंसैनिटी, राइट, सो दैट इज द रीजन उसके बीच में जो वेरियंस आएगा वो बहुत ही करीब आएगा। वी आर नॉट सेइंग इक्वल, इट्स नियरली इक्वल। तो इसको बताने का कोई प्रैक्टिकल वे नहीं है, जैसा थियोरिटिकली मैंने आपको बताया, रैंडमनेस कम हो जाता है अगर वेरियंस के टाइम पे आप आते हो, क्योंकि मीन से डिस्टेंसेस निकालते हो। ये सेंस आपके अंदर अगर है तो आपको जरूर पता लग जाएगा कि वेरियंस जो है दे आर नियरली इक्वल, मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन भी नियरली इक्वल। अब कोएफिशिएंट ऑफ वेरियंस क्या होता है, वेरियंस बाय मीन, इनका रेशियो। अब मीन देखिए, मीन चेंज हो रहा है, चाहे वेरियंस आपका नियरली इक्वल हो लेकिन मीन चेंज हो रहा है, इसीलिए कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन भी चेंज हो जाएगा। इसीलिए ऑप्शन 3 देखिए, डिफरेंट मीन्स, नियरली इक्वल स्टैंडर्ड डेविएशन एंड डिफरेंट कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। तो अगर मीन चेंज होता है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन भी चेंज होगा। तो आप देखना, आप ऑप्शंस को निकाल कर, ओनली ऑप्शन वैलिड ऑप्शन विल बी 3, एंड वैलिड ऑप्शन 3 होगा क्योंकि मीन जो है, वेरिएंस जो है वो अनचेंज रहेगा। एनीवे, शुभो विश्वास, ये रूट ओवर है ना, रूट ओवर तो उसमें होता है आपका स्टैंडर्ड डेविएशन में, तो क्या है, स्क्वायर हम निकालते हैं पहले वेरिएंस के लिए, मैं बता रहा था वेरिएंस, अगर वेरिएंस नियरली इक्वल है तो रूट ओवर कितना वेरी करेगा शुभो, राइट सर। हेलो सर। हां शुभो बताइए। सर मैं एक्चुअली एक वही मैं बताना चाह रहा था कि एक्चुअली लॉजिक ये है कि अगर देखा जाए तो SD और जो CV है, मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो रूट ओवर वेरिएंस है, तो 2, 3 और 4 जो तीन ऑप्शन है उसमें से चार नंबर 4 ऑप्शन नहीं हो सकता, क्योंकि अगर आपका जो मीन डिफरेंट हो और SD, सर चार नंबर ऑप्शन एक बार दिखाना, डिफरेंट मीन SD बट नियरली इक्वल CV, सर SD अगर सर डिफरेंट हो तो CV नियरली इक्वल नहीं हो सकता है, क्योंकि CV SD इक्वल टू रूट ओवर वेरिएंस होता है सर। राइट राइट, उससे भी आप कर SD, हाँ SD अगर बहुत डिफरेंस हो जाए तो वेरिएंस और भी CV और भी ज्यादा वेरी करेगा, right. और भी ज्यादा। एनीवे आई एम क्वाइट श्योर विद ऑल दिस हर्डल्स, प्रीति बता रहा है सर क्लास कितने टाइम तक होगा, प्रीति जस्ट वन मोर क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन करेंगे एवरेज के ऊपर, बाकी क्वेश्चन आपको मैं DPP में देता हूँ। आई कम्प्लीटली अंडरस्टैंड, बहुत यूज हो गया दिमाग का, लेट्स सॉल्व जस्ट वन मोर क्वेश्चन, देन वील मूव टू द जस्ट देयर विल बी एन एंड, ओके, हैप्पी एंडिंग। सो लेट्स ट्राई टू, सर ऑफलाइन में आऊंगी तो पढ़ूंगी अब। अच्छा ऑफलाइन पे आने वाले हो आप? यस सर आऊंगी, बस थोड़ा सा MSc फाइनल हो जाए क्योंकि एग्जाम्स आने वाले हैं यहाँ भी तो। अच्छा अच्छा, आप कहाँ का हो? यू आर फ्रॉम व्हिच प्लेस? सर यूपी के यूपी से है सर। अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और आपका यूनिवर्सिटी? जौनपुर यूनिवर्सिटी, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी। ओके ओके, दैट्स ग्रेट, चलिए जरूर, तो फिर तो बहुत अच्छा है, ऑफलाइन पे आओगे आप तो मुलाकात होगा। तो चलिए लास्ट क्वेश्चन करते हैं आज, एवरेज के ऊपर एक क्वेश्चन है स्टूडेंट, सिंपल क्वेश्चन है, थोड़ा सोचकर बताना, 2019 का ही क्वेश्चन है, ठीक है। द मीन ऑफ ए सेट, द मीन ऑफ ए सेट ऑफ 10 नंबर्स, मीन ऑफ ए सेट ऑफ 10 नंबर्स इज कैपिटल N, by combining with it a second set of
second set of m numbers the mean of the combined set becomes 10. Okay, what is the sum of the second set of numbers? What is the sum of the second set of numbers? देखिए टीचर का एज वाला जो क्वेश्चन किया था ना हम लोगों ने, उसके साथ बहुत ही सिमिलरिटीज है. चलिए लास्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा और ट्राई करके दिमाग को यूज कर लीजिए. सेट ऑफ नंबर्स ऑप्शन जो है स्टूडेंट 10m-1, ऑप्शन 2 जो है दैट इज 10m+1, ऑप्शन 3 जो है दैट इज 20, ऑप्शन 4 जो है 100. चलिए CSI नेट का क्वेश्चन. चलिए ये तो सबको करना चाहिए, ठीक है, ये सबको करना चाहिए. बताइए क्या होगा इसका ऑप्शन. नरेश ने जल्दी से बताया 100. ओके बढ़िया. द मीन ऑफ ए सेट ऑफ 10 नंबर्स इज m. बाय कंबाइनिंग विथ इट a second set of m numbers, the mean of the combined set becomes 10. What is the sum of the second set of numbers? बताइए क्या होगा. बहुत सारा तरीका है, आप कुछ भी तरीका अपनाइए, लेकिन प्लीज आंसर निकाल कर बताइए, क्योंकि ये उतना दिक्कत वाला बात नहीं है. सिंपल क्वेश्चन है, एवरेज के ऊपर है. पारुल बता रहा है, टेल योर आंसर स्टूडेंट्स. बताइए क्या होगा आंसर. व्हाट विल बी द करेक्ट आंसर ऑफ दैट क्वेश्चन. द मीन ऑफ ए सेट ऑफ 10 नंबर्स इज m. By combining with it a second set of m numbers, what is the sum of the second set of numbers? Parul ne bataya 100, Preeti ne bataya 100. Aur koi student? Chaliye Parul se sunte hain. पारुल बताइए आपने कैसे सॉल्व किया. प्रीति बहुत खूब, बहुत खूब. पारुल बताइए कैसे सॉल्व किया. हेलो सर. हेलो पारुल, हाउ आर यू. फाइन सर. ग्रेट, बताइए कैसे करना है. सर 10 नंबर्स का जो सेट है उसका मीन x1 to x10 तक निकालते हैं बाय 10 करके इक्वल्स टू m. अच्छा मान लीजिए ना ये जो 10 नंबर्स है उनका सम है मान लीजिए x, ठीक है ना. x1 the mean of the set of 10 numbers is m, ठीक है ना. सो ये x जो है डिवाइडेड बाय 10 होता है m. आप बताइए. यस सर. सर इसी तरह हम y मान लेंगे जो सेकंड वाला सेट है उसके लिए. विद इट अ सेकंड सेट ऑफ m मेंबर्स द मीन ऑफ द कंबाइंड सेट बिकम्स 10. अच्छा मान लीजिए सेकंड सेट का बन गया है y, ठीक है ना. आप बता रहे हो x प्लस वाई बाई ये बन गया है 10 प्लस m, राइट. 10 प्लस m ये कितना आया है. इक्वल्स टू 10. इक्वल्स टू 10. अच्छा फिर. यस सर. सर यहां से कैलकुलेशन करके x इक्वल टू 10 m की वैल्यू है. x प्लस y इक्वल टू आपका आ गया 100 प्लस 10 m. अब आपको क्या ढूंढना है, y ढूंढना है, राइट. यस सर. आपने क्या किया, 1 को 2 से सबट्रैक्ट किया, सो 2-1, राइट. यही किया पारुल आपने, आपने पुट किया यहाँ पे. सर मैंने x की जगह 10m रख दिया. ओके बहुत खूब, ठीक है, आपका ही रास्ता अपनाते हैं. सो 10m प्लस y, आई एम क्वाइट श्योर और भी बेहतर तरीका, ये भी बहुत खूब है, यही सही है, इससे आप कर सकते हो, लेकिन आई एम क्वाइट श्योर नरेश ने कुछ दूसरा वे से किया. नरेश बताइए कैसे किया. हेलो नरेश, हाउ आर यू. सर सेम वे ओनली, सर सेम वे ओनली, बट आई डायरेक्टली रोट 10m इक्वल्स 10m + b इक्वल्स 100 + 10m डायरेक्टली, दैट्स ऑल. कोई दूसरा रास्ता,
पारुल नरेश डायरेक्टली रोट 10m प्लस y इक्वल्स 100 प्लस 10m मेरा सा काम ले आपने कैसे किया बहुत अच्छा नरेश समझ में आया मुझे दीपोज्योति सर इक्वेशन सेकंड को इक्वेशन फर्स्ट से माइनस करो तो फिर इजीली निकल जाता है ओके ओके वेरी गुड ठीक है समझ में आ गया ठीक है तो ऐसे कर सकते हो आप तो वही बात है कि आप वही कर सकते हो जैसे मैंने भी बताया था इसका अगर मल्टीप्लाई करते हो 10m बन जाता है इसको अगर आप मल्टीप्लाई करते हो 100 प्लस 10m बन जाता है दोनों को सब्ट्रैक्ट करते हो तो 100 बन जाता है जो रास्ता मैंने आपको बताया था इतना इक्वेशन फॉर्म ना करके टोटल मीन जो है पहला वाला टोटल जो आ रहा था वैल्यू उसको अगर आप निकाल लेते 10m सेकेंड वाला जो वैल्यू आप निकालते हो वो बन जाएगा आपका 10 × 10 + m यानी कि 100 प्लस 10m अब इस दोनों के बीच में जो अंतर होगा यानी कि 100 दैट विल बी योर आंसर एनीवे सो वेरी गुड स्टूडेंट्स आई होप यू गॉट द आइडिया कैसे करना है एप्टीट्यूड का क्वेश्चंस ऐसे ही करना होता है आई होप यू हैव एंजॉयड उसके साथ साथ आपको बहुत ही आज तकलीफ दिया मैंने उसके लिए सॉरी बट द थिंग इज दैट ये चीज़ें ही ऐसी है थोड़ा सोचने वाला पोर्शन है अब जितना दिमाग को ऐसे चीज़ों में एंगेज करोगे उतना ही अच्छा है आपके लिए एनीवे थैंक यू सो मच फॉर कोऑपरेशन एंड एवरीथिंग टुमारो विल हैव वन मोर क्लास देन दैट विल बी द लास्ट क्लास टुडे इज द 20th क्लास टुमारो विल बी द 21st क्लास दैट विल बी द लास्ट क्लास देन यू विल हैव अ संडे टेस्ट थैंक यू सो मच आई होप यू हैव एंजॉयड लेट्स मीट ईच अदर टुमारो ओके थैंक यू सर यस थैंक यू सो मच प्रीति यू आर मोस्ट वेलकम ठीक है चलिए गुड बाय एंड टेक केयर स्टूडेंट Thank you, Ankesh. Thank you, Rooney. Goodbye.